So dear learners, once again welcome you all to this second page of BAG 1, your English compulsory class, that is BEGL 136. I am sure again like your BEGL 135, BEGL 136 will be much more helpful for you so far as your examination is concerned, as well as your day-to-day life also. And once again I want to tell you one thing, that this term and examination of your June will be conducted during September, but you people will not be appearing this examination. You people will be only entitled or allowed to appear during December. So we thought it will be better to complete your this second part of your first year classes, that is your BGLA 136 and other 132 papers of your history, economics and political science. So once again I welcome you all to this digital platform. And again your same Mr. Ganeshwar Tripathi will be your counselor for the next 6 days for your whole BGLA 136 class. Now I welcome Mr. Ganeshwar Tripathi to this platform, and I hand over this platform to him to continue his class. Ganeshwar sir. Good afternoon. May I welcome to you all? Sir. Yes, sir. Okay. Good afternoon, sir. So, like 135, BGLA 135, let us start with 136. This is a most interesting concept, English at the workplace. हमें exactly समस्ते पढ़ुचु पढ़ी सरला पर कौन करीबा चाकरी करीबा ना तो चाकरी कला बेल को चाकरी खोजी बट आरंभ करी करी अप्लाई करीबा जॉब एप्लीकेशन लिखीबा इंटरव्यू पे प्रिपेयर करीबा इंटरव्यू दबा चाकरी करीबा को जीबा चाकरी करीबा को गला बेल कौन केमती करीबा सेठी केमती रहीबा कौन ठिया हवा का संगरे केमती कथा हवा दिस आर ऑल द क्लासेस इंग्लिश एट वर्कप्लेस चारटा ब्लॉक अछि तुमरे चारटा ब्लॉक रे टोटली से कथा को हजिबा पेपर रे एडवर्टाइजमेंट केमती खोजीबा to search for a job, then applying for a job, then preparing for the interview, and then after interview when you are hired for a company or when you got the job, what you have to do. What you have to do there, official decorum, official work ethics, a separate chapter of chapter, so we will be discussing all these things step wise. And now I have to start with some big personalities, Bill Gates. So let us listen to a big man's profile. William Bill Gates is the principal founder of Microsoft Corporation, the worldwide leader in software services and solutions that help people and businesses realize their full potential. Microsoft had revenues for $39.79 billion for the fiscal year ending June 2005, and employs more than 61,000 people in 102 countries and regions. So born on October 28, 1955, Gates grew up in settled with his two sisters. Their father, William H. Gates too, is a attorney. Their late mother, Mary Gates,
was a school teacher, University of Washington resident and chairwoman of United Way International. Gates attended public elementary school and the private Lakeside School. There, he discovered his interest in software and began programming computers at the age of 13 only. That is the point what we have to go for. The Gates' foresights and his vision for personal computing have been central to the success of Microsoft and the software industry. Thing is, what you should do, you should first aim one thing, have the goal, have a proper goal, and do your best. It doesn't matter that what, where from you have come, you have attended a big school or not, you do these and these things. If you have got more things, more facilities, that I can say, but the thing is, if you have single-minded devotion, determination towards devotion and determination towards the goal, what you want to do it in life. In 1999, Gates wrote Business at the Speed of Thought. See the name of the book, Business at the Rate of the Speed of Thought, a book that shows how computer technology can solve business problems in fundamentally new ways. The book was published in 25 languages and is available in more than 60 countries. Business at the Speed of Thought has received wide critical acclaim and was listed on the bestseller list of the New York Times, USA Today, and the Wall Street Journal, and Amazon.com. Gates' previous book, The Board Ahead, The Road Ahead, published in 1995, held the number one spot on the New York Times bestseller list for 7 weeks. See, 7 long weeks the book was there. But the thing is, you should know what you have to do from the very beginning. It is so by telling you the profiles, you will find one Bill Gates, another one is from sports category, Sania Mirza is there. Her profile is also given to you for abetment. It is because of the fact that you will learn when you read about these great men and their lives, their struggle, what they do, how they reach the place they are there. So it helps us to know in detail, and it gives us a confidence that we can also do like them. So Sania Mirza, you know, all of you are rather, you see, hi, I am Sania Mirza. She is telling. It is in first person account. Sania Mirza is speaking for herself. She is speaking about herself. She is speaking about his her life rather for you. Hi, I am Sania Mirza from Hyderabad, India. I was born on November 15th, 1986. I am a tennis player, and my dream is to win the Wimbledon singles championship one day. I was introduced to tennis at the age of 6, but my coach refused to allow me to play when he saw me. When he saw my game, he was quite amazed. I have reached the position at which I am today only because of my hard work and dedication and the support of all my family members. When I decide to do something, I leave no stone unturned to get success in it. This is one of the most important lines. You should keep it in mind. When I decide to do something, I leave no stone unturned to get success in it. अगर आप कुछ बनना चाहते हो तो ऐसे काम करना कि no stone unturned means जितना भी possible, जैसे हम बोलते हैं कि ये नहीं हो पाएगा हमारे से. Don't speak like that. Try and try to do the best, give your best, because you don't know what you can do. The thing is, we till now, we don't know how much. If ever I am now asking you a question that how much time do you devote to your studies, aap kitne time padte ho, kitne ghante,
आप में से कोई नहीं बोल पाएगा कितना घंटे पढ़ते हैं, क्योंकि हम एग्जाम के लिए खाली पढ़ते हैं। जब एग्जाम का डेट डिक्लेयर हो जाता है, प्रोग्राम निकल जाता है, तब हम पढ़ना शुरू करते हैं, तब जाके बोल पाएंगे कि 6 घंटे पढ़ते हैं, 5 घंटे पढ़ते हैं, या नहीं तो नहीं पढ़ पाते हैं। बुक्स नहीं है, नोट्स नहीं है, कोई हमें बताता नहीं, कोई आइडिया है नहीं। दीज आर ऑल सेकेंडरी थिंग्स, शिफ्टिंग ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी। हम क्या करते हैं, हम हमारे से किसी को दूसरे किसी दूसरे के ऊपर दोष डाल देते हैं कि ये नहीं हुआ, ये नहीं होता, ये होता तो ये कर लेते। तो बाय द वे, सानिया मिर्जा इज गोइंग टू टेल यू दैट यू सी यू यू लिसनड अबाउट बिल गेट्स। बिल गेट्स वाज ट्राइंग टू डू द प्रोग्रामिंग एट द एज ऑफ 13 ओनली। जिस एज में हम लोग क्या करते हैं, हम लोग कुछ करने के ये में नहीं होते हैं, हमारे फैमिली भी ऐसे नहीं सोचता है। एंड अगेन टू टेल यू वन, आई कैन रिमेम्बर दैट रविंद्रनाथ टैगोर, द ओनली इंडियन टू गेट द नोबेल प्राइज इन लिटरेचर, सो हिज फर्स्ट बुक इन पब्लिशिंग केम इन टू बींग वेन ही वॉज ओनली 7 years ओल्ड। दैट इज द थिंग वट यू हैव टू डू is, you see, in February 2005, I became the first ever Indian woman to win a WTA title by winning the FP Tourism Hyderabad Open, defeating ninth seeded Elona Wonderinko in the final. Often I sit back and reflect on my strengths and weaknesses. That is, again, another thing. Often I sit back and reflect on my strengths and weaknesses. By doing so, I am able to think of the strategies to overcome my weak areas. That is the thing. Subsequent reflection. आप खाली पढ़ लोगे, सुन लोगे किसी से, या कोई आपके बता देगा आपको कि ये है क्वेश्चन, ऐसे लिखना पड़ेगा, आंसर लिखना पड़ेगा, आंसर अवेलेबल है, that doesn't matter. ये या एग्जाम में पास करना, ये तो क्वाइट इजीली वन कैन डू दैट. So the thing is, what you have to do, you have to reflection means you have to put your thought into. आप थोड़ा सोचो, मतलब कि क्या करना पड़ेगा, कि हार्डवर्क क्या होता है, सिंसियरिटी क्या होता है, बनना क्या चाहते हैं आप. जैसे कि आप इग्नोमिक कोर्स कर रहे हैं, तो कोर्स का मतलब ये होता है कि आप लोगों के लिए, आप पर हमें कुछ पता नहीं चलता है, ये बताइए वो बताइए, बट ट्राई टू थिंक, बिकॉज आजकल के टाइम में अगर आप डिजिटल कि दुनिया में आकर के आपको अगर बोलेंगे कि नहीं या हमें पता नहीं चल रहा है कि क्या करना है, तो नोबडी इज गोइंग देयर टू हेल्प यू. सो द पॉइंट इज, यू हैव टू क्रिएट द थिंग. बाय दैट वे, आई एम नॉट टेलिंग यू दैट वी आर नॉट गोइंग टू हेल्प यू. द थिंग इज, यू हैव टू डू द मैक्सिमम लेबर. आपको क्या बनना है, क्योंकि बनना तो आप करेंगे ना. हम क्या बोलेंगे, हम कुछ लेवल तक पहुंच गए, हम वहां आएंगे आपके साथ ये शेयर कर देंगे कि देखिए आप ये बढ़िया है, ऐसे अगर आप बोलेंगे तो थोड़ा थोड़ा इंग्लिश बोलना कोशिश कीजिए, ऐसे लिखेंगे तो यहाँ आएगा आप लोगों के लिए कि जॉब एप्लीकेशन कैसे, एक एडवर्टाइजमेंट आता है, एडवर्टाइजमेंट को पढ़ने के बाद कैसे लिखना चाहिए, मतलब जो प्रोफाइल बनाना है तो जॉब एप्लीकेशन में कैसे लिखेंगे कि जो जॉब एप्लीकेशन देख के आपको कोई इन्वाइट कर लेगा कि चलो आओ इंटरव्यू के लिए आ जाओ, या रिटन टेस्ट के लिए आ जाओ, या जॉब के लिए आ जाओ. ऐसे कोई टेक्निक हम बता सकते हैं, लेकिन काम तो किसको करना पड़ेगा, आपको करना पड़ेगा. मतलब कि एक सैंपल या एक एग्जांपल आपको अगर कहीं से बुक से मिल जाता है, कहीं से वेब से मिल जाता है, या कोई टीचर से काउंसलर से मिल जाता है, तो आप ऐसे 5-10 टू खुद प्रैक्टिस करो, तब जाके यू कैन डू दैट. दैट इज व्हाट सानिया सेज, दैट व्हेन आई डिसाइड टू डू समथिंग, आई लीव नो स्टोन अनटर्न टू गेट सक्सेस. तो सक्सेस एक फितरत होना चाहिए आप लोगों का. सक्सेस ऐसा नहीं कि ये करने से मिलेगा, नहीं, ये मेक इट एवरी डे यू रीड एज एवरी डे इज एन एग्जाम डे फॉर यू. आप अगर उसी हिसाब से पढ़ोगे कि हर दिन जो भी है, मान लो कल एग्जाम हो जाएगा, तो आप कैसे करोगे, तो कुछ तो करना पड़ेगा ना, नहीं जो आएगा जैसे आएगा वैसे नहीं. बट माय पॉइंट इज टू टेल यू दैट व्हेन यू वांट टू, व्हेन यू आर जॉइनिंग दिस टू बीए कोर्स, यू हैव सर्टेन डेफिनेट एम दैट बीए करने के बाद, इग्नू में ये करने के बाद मुझे ये बनना है कि वो बनना है कि एक प्रमोशन मिल जाएगा कि जॉब कर सकूंगा कि थोड़ी बहुत कोई नॉलेज के लिए भी कर रहे हैं. तो आपके पास जो एम है, उसी एम के पीछे आपको जागरूकता के साथ, अवेयरनेस के साथ दौड़ना पड़ेगा. यू विल हैव टू विजुअलाइज, यू विल हैव टू सी योर गोल, योर ड्रीम अहेड ऑफ यू ऑलवेज, देन ओनली यू विल सक्सीड. ऑल दीज अदर थिंग्स विल बी सपोर्टिंग यू. We'll find if you have a single-minded devotion. Another one, this at this point, I can tell you that you have a
course, there you have to write about one person, that is the chairperson of Infosys India, that is B. Narayan Murthy. If some of you have the books, और इफ अगर आप ये ज्ञानकोश से डाउनलोड करके अगर पढ़ रहे हैं 136 का बुक, पेज नंबर 14 ब्लॉक 1 में ये है उनके बायो स्केच, थोड़े बहुत पॉइंट्स दिया है। दो एग्जांपल आप लोगों के लिए है, एक दो एग्जांपल, एक बिल गेट्स का एग्जांपल है और दूसरा जो है सानिया मिर्जा का एग्जांपल है। दो एग्जांपल के साथ यू विल हैव टू गो फॉर वन आंसर आंसरिंग नारायण मूर्ति'स लाइफ स्केच, बायो स्केच। बायो स्केच मींस, बायो मींस लाइफ, स्केच मीन्स फैक्ट्स अबाउट लाइफ, एंड आपको ये करना है कि उनके लाइफ के बारे में जो डाटा आपको बताया जाएगा उसको लेकर के यू विल हैव टू गो फॉर वन पैराग्राफ, राइटिंग वन पैराग्राफ अबाउट एनी ग्रेट मैन यू नो। तो टू स्टार्ट विथ, आप नारायण मूर्ति को भूल जाओ अभी, आप ऐसे करो अपने पिताजी के बारे में, अपने एम डिसीजन के बारे में, या पास में कोई भी टीचर आपको जो अच्छा लगता है, यू आर इन्फ्लुएंस्ड बाय, आपको कोई टीचर अच्छा लगता है, कहीं से पढ़े हैं, उन्हीं के बारे में जो जो डाटा आपको पता है उसको आप एक पैराग्राफ करके लिखो कि उसका नाम क्या है, क्या क्या आपको पता है, इम्पोर्टेंट थिंग इनके, क्या अच्छा लगता है तुमको ऐसे, मैंने उसके बारे में कि जिनके पढ़ाती भल पढ़ाती से भल कथबार्ता कर जानती भल ड्रेस सेन्स अच्छे, बिकज दैट इज द थिंग एज वी आर गोइंग ऑन टू रीड मोर अबाउट दिस थिंग्स दिस यूनिट, तो यू विल थिंक अबाउट द क्वालिटीज दैट दैट इज देयर। Study is somewhat different. You will have to go for some qualities. That is, some personal qualities I am pointing out to you, that if you have all these qualities, then in a workforce, three things are there. We want to see, or कोई भी कंपनी आपको जब जॉब देता है तो ये तीन चीज देखता है, तीन क्वालिटी आपने ढूंढेगा। तो be sure from it. That as this particular block or 136 is for your betterment only. It is not, it is giving you a life skill. It is not getting good marks in the exams. It will automatically you will get it. But the thing is, what you will learn from here, you will have to put it into action in your days to come. तो आगे चल के आप जब एप्लीकेशन लिखोगे, कैसे लिखोगे जॉब एप्लीकेशन, जॉब पाने के लिए कैसे एडवर्टाइजमेंट को ढूंढोगे, तो क्या क्या क्वालिटीज आप में होना चाहिए। So three things are there. One is your personal qualities, then your social qualities, and then professional qualities. कभी कभी ऐसा होता है, first बार कोई बात चला जाता है, I can tell you one of my friend's experience. So he said for the viva of IPS. IPS के लिए viva उसका चल रहा था, तो उसके लिए एक ही question था खाली. Suppose you had about a riot in some part of your district, and means over phone you got it. कि जोने phone कर ले जे तमो जिला रे कोनो से गोटे part रे होची दंगाटी होची, तमोरो immediate reaction, what will be your immediate reaction? So he said that I will rush to the spot of riot. बस over. See, माने he got worried. से डरी गला, मैंने कमी हम मुझे तो कहीदेली खाली जमी हम मो सीधा दौड़ी करी पलैली, से पलैली आउ किसी क्वेश्चन करें ओके यू मे लिव, से पलैली से भाविले गला ये चाकरी गला आउ तो मिलो ना, भाग्य गोटे चान्स मिलता एमती बोधे कहवा कथा नुह, कि सिलेक्टेड हेले जितेबाला गले गोटे ट्रेनिंग चल जी ट्रेनर आसिले सी कहले आप में से कोई एक है जे जो बोला था कि रियट का सुनते ही एक एसपी होने के नाते मेरा ये पहला काम रहेगा कि मैं दौड़ता हुआ वहां पहुंचूंगा पहले। तो अदर्स ही सेड, द ट्रेनर सेड दैट वहां जाके कुछ लोग ऐसे भी बोले थे कि हम वो कॉल जो है फेक है या सच है उसको पहले पता करेंगे, फिर फोर्स साथ में फोर्स लेके जाएंगे, क्या पता तो रियट वाले क्या कर लेंगे क्या क्या। सो दीज आर ऑल सेकेंडरी थिंग्स ही सेड। द फर्स्ट थिंग एज ए पुलिस ऑफिसर यू शुड हैव ए बिग हार्ट, ब्रॉड हार्ट दैट आई मीन टू से, यू शुड हैव करेज फर्स्ट। So, रियट वाले तो रहेंगे, रियट वाले क्या क्या रख के रहेंगे, वो ओपन रहा होगा, वेपन उनके पास रहा होगा, तो कैसे जाऊं, फोर्स साथ में जाएंगे तब जाएंगे। तो एसपी अगर एसपी जो है तो वो अगर जाते हैं कभी तो उनके पीछे ऑटोमेटिकली फोर्स तो जाएगा साथ में, आप बोलेंगे तब भी जाएगा, नहीं बोलेंगे तब भी जाएगा। द पॉइंट इज यू मस्ट हैव द करेज, सो व्हेन वी आर जॉइनिंग फॉर पुलिस मीन्स वी मस्ट हैव द करेज। अगर मैं जब पढ़ाने के लिए आता हूँ मुझे पता होना चाहिए कि बच्चे लोगों को ये चाहिए होता है, तो इस हिसाब से वो हो सकता है।
तो जैसे भी कोई तुमको जॉब देगा या आप जब सिनारियो में जा रहे हो वर्कप्लेस इंग्लिश द टॉपिक यू रिमेम्बर द बुक्स नेम इंग्लिश एट द वर्कप्लेस, तो हम ये बोल रहे हैं कि वर्कप्लेस में आप लोग जब जाएंगे तो आप लोगों में क्या क्वालिटीज, क्या व्हाट आर द बेसिक क्वालिटीज दैट दे विल हैव टू गो फॉर। सो द पॉइंट इज, सो द पॉइंट इज बेसिकली दे विल स्टैंड फॉर पर्सनल क्वालिटीज लाइक यू मस्ट बी पंक्चुअल, आप पूरा पंक्चुअल होना पहले, देन क्रिएटिव समथिंग न्यू जैसे बाकी लोग कर रहे हैं ऐसे नहीं, कुछ नया चीज तुमको करना पड़ेगा। सो क्रिएटिवली समथिंग न्यूली यू हैव टू गो फॉर, देन मोस्ट क्रिएटिव डिसिप्लिन, डिसिप्लिन खुद को करना पड़ेगा, मीन्स यू मस्ट बी डिसिप्लिन, समवन इज गोइंग टू टेल यू दैट यू शुड बी डिसिप्लिन लाइक दिस, इट विल नॉट मैटर, इट हैज नो मीनिंग एट ऑल। यू मस्ट डिसिप्लिन योर सेल्फ कि मुझे 10 घंटा काम करना है, मुझे 5 घंटा काम करना है, मुझे ये करना है, वो करना है, ऐसे करना है, ऐसे नहीं करना है। सो यू हैव टू डू दैट, सो मेक योर सेल्फ डिसिप्लिन, मेक योर सेल्फ डिसिप्लिन। देन सेकेंड इज योर सब स्पोकन, यू मस्ट बी, यू शुड नॉट एट वर्क प्लेस रिमेम्बर दैट थिंग दैट चिल्ला के आप किसके साथ बात करोगे तो काम नहीं बनेगा, इट डजेंट मैटर। वंस यू स्टार्ट येलिंग आउट, येलिंग YELL, मतलब कि चिल्लाना, चिल्लाते हुए किसी के साथ हम बात करेंगे तो काम नहीं बनेगा, इवन इफ यू आर इरिटेटेड बट बी कूल, बिकॉज यू रिमेम्बर वन थिंग दैट यू आर एट द वर्क प्लेस एंड समबडी इज फॉलोइंग यू, यू होल्ड इन द वर्क प्लेस यू होल्ड वन थिंग, बट इज यू रिप्रेजेंट यूर कंपनी। सपोज यू आर वर्किंग, मीन्स सपोज आई एम इन ए कॉलेज, सो माई ड्रेस सेंस, माई टकिंग, माई वे आई डील विथ अदर्स, माई द वे वे आई टेल यू द थिंग्स, आई एम एक्चुअली नाउ एट प्रेजेंट, इफ एवर आई एम टेलिंग यू इन पर्टिकुलर, सो आई मे टेल यू दैट एज यू लिसन टू मी एंड वेन आई एम प्रेजेंटिंग फॉर इग्नू एज ए काउंसलर, सो आई होल्ड द प्रेस्टीज ऑफ इग्नू विथ मी, दैट शुड बी द क्राइटेरिया, दैट शुड बी योर आइडिया इन योर माइंड वेन यू गो फॉर, वेन यू आर वर्किंग फॉर एंड वेन नो बडी इज वॉचिंग, इट डजेंट मीन दैट इफ समबडी इज वॉचिंग यू विल बी केयरफुल, यू विल बी पंक्चुअल, यू विल बी डिसिप्लिन, एंड इफ समबडी इज नॉट वॉचिंग, सो नाउ इट इज आई मे टेल यू दैट नो बडी इज इन डिजिटल डेज नाउ एज इट इज, so we are living in a globalized world and nobody is watching you, you have to be your own guardian, that is the thing, you should be helpful, you should be firm and hard working, you see hard work and dedication, these two qualities they basically go for that. So the first thing is with this in this chapter we actually listen to the two profiles, one profile is of Bill Gates, another is of Sania Mirza, told by Sania Mirza herself, and then there is a co about the biosketch, the important points of V. Narayan Murthy, the chairperson of Infosys India, and then some of the qualities we are discussing about the personal qualities that you have, and then social qualities. But social qualities, that means if you are personally good, you can be socially good, because when we are working for a company, for any organization, so we should be a role model. The possible thing is be the role model for others, be exemplary for others. आपके चाल ढाल रहन सहन बातचीत और आप कैसे काम को डील करते हो, ये यू शुड बी द रोल मॉडल फॉर अदर्स। देन यू मस्ट बी क्वाइट फ्रेंडली, टीम लीडर, ऐसे नहीं कि आजकल कोई अकेला आदमी एक मैं अकेला सब कर पाऊंगा, ऐसा नहीं होता है, तो आपको ये करना पड़ेगा कि साथ में जो सबॉर्डिनेटर्स हैं, जो जूनियर्स रहेंगे आपके साथ, टीम मिलेगा आपको हर बार, बहुत बार आपको ऐसा होगा कि आपको टीम के साथ लेना पड़ेगा, दो चार आपके साथ जो रहेंगे उनके साथ आप फ्रेंडली बिहेव करो और टीम को साथ के लेकर के आगे बढ़ो। तो टीम लीडर आप में से हर किसी में से एक लीडर होता है, तो लीडर होने से क्या होता है, यू हैव टू थिंक द थिंग्स फ्रॉम अदर पॉइंट्स ऑफ व्यू। लीडर का सबसे बड़ा बात ये होता है कि वो लीडर जो होता है वो दूसरे लोगों के नजरिए से प्रॉब्लम को सोचेगा। मैं अगर एक प्रॉब्लम सोच रहा हूँ तो मेरे साथ जो सबॉर्डिनेटर्स हैं, जो जूनियर्स हैं, व्हाट दे आर थिंकिंग अबाउट द प्रॉब्लम, अगर दूसरे पहलू पर जाके बात करना, जैसे मान लो आप ए पॉइंट पे हो और वो लोग बी पॉइंट पे हैं, तो
तो आप अगर लीडर होते हो मतलब ये होता है कि आप बी पॉइंट तक जाओगे और बी पॉइंट से आप सोचना शुरू करोगे कि बी के जगह अगर मैं अगर बी के जगह होता तो क्या मैंने क्या सोचता, मैं कैसे रहता मेरा रिएक्शन टुवर्ड्स सर्टेन प्रॉब्लम, तब जाके आप सोशली एक्सेप्टेबल हो जाओगे। अप्रोचेबल रहना, ओपन माइंडेड रहना। ओपन माइंडेड का मतलब होता है कि आप हर बार ऐसा नहीं कि आप अगर हेड कर रहे हो एक टीम तो आप एज ए लीडर या एज ए हेड ऑफ द टीम आपका सारे बात सही रहेगा हर बार। यू शुड नॉट ऑलवेज होल्ड दिस प्रिंसिपल राइट। द थिंग इज यू व्हेन यू फील व्हेन इट इज टोल्ड दैट यू शुड बी ओपन माइंडेड दैट मींस यू शुड रिसीव अदर्स आइडियाज एंड यू शुड जज वेल जज बिफोर टेकिंग अ डिसीजन। एंड एट दिस पॉइंट आई कैन सेल यू टेल यू अबाउट गांधीजी टैलिस्मैन द थिंग दैट गांधीजी दैट मेड गांधीजी द महात्मा। Gandhiji said that whenever you want to do some work, so do it in a way that think of the weakest, the poorest and the weakest man you have ever seen. And if you think that the work that you are going to undertake is of some help to that particular person, then it is good and you should do that. And if you think that it will be of no use to the weakest person you have seen, then it is wrong and you should not do it. Gandhi the Mahatma. The point is, my point, what I want to tell you is that, so point is Gandhiji unke nazariye se soch rahe the, jaise zyadatar log to leader banne ke liye dusron ke mind se, dusron ke setup se, dusron ke nazariye se kuch points ko sochna padega. So that is what sociable qualities are, ability to empathize means sympathize. तो सिंपथी के साथ, कोई अगर बोल रहा है हर बार ये नहीं सोचो कि सबॉर्डिनेट्स जो हैं, जूनियर्स जो हैं तुम्हारे पास अगर आते हैं कुछ फेवर के लिए तो ऐसा नहीं कि कुछ आपको झूठ बोल के फेवर ले रहे हैं। हर बार ऐसे अगर सोचेंगे कि हम वो झूठ बोल रहे हैं तो वी कैन बी आवर आइडिया विल बी समवॉट ऑलवेज रॉन्ग, मोस्ट केसेस इट विल बी रॉन्ग। हैव ए पॉजिटिव आइडिया दैट दे मे हैव सम प्रॉब्लम, ट्राई टू फाइंड आउट वेदर ही इज टेलिंग द ट्रूथ, ही इज टेलिंग द ऑन ट्रूथ और लाइ। But don't say, you see, dedication is a personal quality also, is a social quality also, dedicated. You must be dedicated towards your work. Aap agar padh rahe ho, abhi a student ho, to you must have the dedication as a student should have. So student logon ka dedication ye hai ki jitna information wo log lena chahte hain, jitna knowledge wo log gather kar paana hai zaruri matlab, to utna knowledge wo log collect karein. Kaise milega wo aapko dhundna padega matlab. That is the thing. So you must first think that we are here and we have to gather as much information as possible to excel in exam and in later life also. हमारा बहुत बार ऐसे हो जाता है कि हम क्या सोचते हैं, ये सोचते हैं कि एग्जाम के लिए पढ़ लेते हैं तो एग्जाम हो गया, बस हो गया। लेकिन ये जो बुक है आपके लिए, आप लोगों के लिए ये है इंग्लिश एट द वर्क प्लेस, इट इज नॉट टू गेट गुड मार्क्स इन एग्जाम्स, इट इज द लाइफ स्किल रादर। आई कैन टेल यू दैट आप यहाँ पढ़ाई खत्म करने के बाद जो करना पड़ेगा वो आपको जो डायरेक्ट आपका जो डीलिंग रहेगा कि कैसे न्यूज़पेपर ढूंढे, कि जब का एडवर्टाइजमेंट निकल रहा है तो एडवर्टाइजमेंट कैसे पढ़ें, एडवर्टाइजमेंट को कैसे आंसर करें, तो हाउ टू राइट योर ओन प्रोफाइल, एक चैप्टर आएगा आपका प्रोफाइल, आपका जो सीवी करिकुलम वीटे या रेज्यूम या बायोडाटा इफ आई कैन से वेरी कॉमन टर्म में, तो आपको कैसे बनाना है कि इम्प्रेसिव हो जाए कोई आदमी आपको हायर करने के लिए या कोई जॉब के लिए आप जा रहे हो, कोई इंटरव्यू के लिए जा रहे हो, कैसे बोलोगे, कैसे खड़ा रहोगे, कैसे क्वेश्चन कोई पूछ लिया, कोई डिफिकल्ट क्वेश्चन है तो आपको क्वेश्चन अगर छोड़ना भी है तो आप कैसे छोड़ोगे, ये सारे डिटेल्स में आपको अगले जो पांच क्लास रहेगा, आज का एक क्लास है, आगे जो पांच क्लास रहेगा उसी क्लास में डिटेल्स में आप जितना संभव होगा हम आपको बात कर लेंगे। लेकिन माई पॉइंट इज टू अगेन टेल यू दैट you should be careful about to not take it for granted that to get good marks in the exams you are listening for exam purpose only, you are listening for life purpose. It is a life skill and the things that you are going on to have a notebook, have a pen with you at your disposal when you are listening to this particular block and take maximum important notes. And if you have the books it's okay, if you do not have the books then Ekyan course is there with you. So download the book and read it. Page wise, you can get some concrete examples how to go for that. If
because the thing is, again, let me start with the things that is professional qualities. The word professional qualities is, you can ask me the question that हम तो पहली बार try करेंगे सर, ये खत्म होने के बाद हमारे पास professional knowledge कैसे आएगा? जैसे मैं मेरा दोस्त के बारे में बताया था आपको अभी कि when he was appearing for the interview to be an SP, so he never have the idea that SPs को ऐसे करना पड़ता है. Another है, मुझे पता है, मैं सुना हूँ किसी से कि एक IAS के लिए भाईवा में एक क्वेश्चन था कि behave like a collector. वो जो बंदा था वो छोड़ दिया क्वेश्चन को पास, बिहेव लाइक ए कलेक्टर, वो समझ नहीं पा रहा था कि करना क्या है उसको. तो वो इंटरव्यू में एक क्वेश्चन ऐसा था बिहेव लाइक ए कलेक्टर, उसको पता नहीं था कि क्या करना पड़ेगा. वो थोड़ी देर तक सुना वो क्वेश्चन, सोचा, थॉट फॉर सम टाइम एंड देन लेफ्ट क्वेश्चन, सर पास, आई एम सॉरी, यू कैन, वहां होता है तो यू कैन चेंज योर ऑप्शंस. तो ऑप्शन चेंज कर दिए, लेकिन बाद में आकर के वो एक चयन किया एक इंस्टीट्यूट जहाँ बिहेव लाइक ए कलेक्टर, ऐसे बोले कि एक क्वेश्चन ऐसा है तो आप अगर कलेक्टर होते तो कैसे बिहेव करते, मतलब क्या है. वो पूछा, सर मुझे तो ये डायरेक्ट क्वेश्चन आया था तो क्या करना पड़ेगा, मतलब अभी अगर ऐसे क्वेश्चन आ जाता है तो क्या करना पड़ेगा, मतलब टेबल में कल बेल रहेगा तो कल बेल मारोगे, कोई आएगा उसको कुछ इंस्ट्रक्शन दोगे जैसे दे रहे हैं, कोई पोस्ट में बैठने वाला जैसे इंस्ट्रक्शन देता है, कोई इंस्ट्रक्शन ऐसे दोगे तब जाके क्लिक कर लो. हुआ उसके साथ, वो कोइंसिडेंट है, लेकिन दूसरी बार एक साल या दो साल के बाद जब वो दोबारा इंटरव्यू के लिए बैठा, सो he was again asked with the same question, behave like a collector. Suppose you are appointed as the collector and show us that you are capable of doing, rather handling your office. That was the question for him. So as he has taken the intro of the, you can say the training, so he asked, may I use the Kalvel? Yes. So he put the Kalvel on and a man came and he said, call Mr. Chaturvedi with all the files to my chamber. So the point is, the man at the counter was there who was taking the names of these interview people was Mr. Chaturvedi. So he got the job. The point is, कभी कभी लॉक क्लिक करता है, हर बार आपके लिए ये लॉक माने लॉक ऐसे क्लिक करेगा, इट डजंट मीन. सो दैट इज व्हाई यू हैव टू बी रेडी फॉर दैट मैटर. आपको रेडी होकर रहना पड़ेगा कि कैसे करके आप यू शुड क्वाइट इजीली क्लिक द पॉइंट, बिकॉज इफ यू आर नॉट गोइंग टू प्रूफ योर क्रिएटिविटी, योर स्पेशलिटी अगेंस्ट अदर्स, यू विल बी रनिंग इन द रेड रेस, यू विल नॉट क्लिक, यू विल नॉट सक्सीड, यू विल नॉट गेट व्हाट यू वांट टू गेट. सो द थिंग इज रियली डिस्कसिंग अबाउट द पॉइंट दैट कैसे करना है, मतलब हाउ टू फेस द ग्रेट वर्ल्ड आउटसाइड. आपको एक दो प्रोफाइल आप बड़े आदमी के बारे में जैसे जब सुनते हैं, जब पढ़ते हैं, तो यू गेट एन आइडिया दैट वो लोग अगर कर पाए हैं तो वी कैन ऑल्सो डू. इट इज नॉट ऑलवेज ट्रू दैट टू बी बिग और टू गेट टू बिकम समथिंग ग्रेट इन लाइफ यू मस्ट हैव अ ग्रेट हेरिटेज बिहाइंड यू. आप कोई बड़े आदमी का लड़का या लड़की या कोई बड़े बहुत से आना चाहिए आपको, कोई बड़ा सा परिवेश, ये सब नहीं होता है. योर डेडिकेशन, पंक्चुअलिटी, सिंसियरिटी एंड मस्ट विजुअलाइज योर एम बिफोर यू. आपको बनना क्या है, मतलब हर बार आंखों के सामने आप वो रखो और वर्क हार्ड. देर इज नो सब्स्टिट्यूट फॉर हार्ड वर्क. यू कंटिन्यू हार्ड वर्किंग एंड सुपर इंफॉर्मेशन नॉलेज इज देयर, गेट एज मच एज नॉलेज, एज मच एज इंफॉर्मेशन, एज मच एज एक्सपीरियंस. Can get. So coming on to the second unit, searching for a job. As I told you, the advertisement जब निकलता है पेपर में, आपको कैसे करके क्या करके करना पड़ता है. So three tips. Then job hunting. Job hunting मतलब पेपर लेंगे, ढूंढेंगे, ऐसे देख के ही. So आपको पहले पता करना चाहिए होता क्या. What is meant by word career is or a career to the workplace, the series of jobs are posted by which one answers it. Career मतलब क्या, जिसको चलते आप रोटी कमा लेते हैं. How you
The concept of an unfolding career had little or no meaning. New ideas, progress, and the habit of individualist self-development gave the career if not expected. So, career counseling concept comes with career counseling. Ka, wo career counselor kya kata, wo career perspective kaise career so, it is a one-on-one or group or assistance to exploration and decision making, making tasks related to choosing major occupation. The field is vast and includes career placement, career planning, learning strategies, and student development. The point is, once you have decided on your career, ki ye karna hai mujhe, and then completed the course of study, you will need to look for a job. In order to decide the sort of job you would like to undertake, it is sometimes advisable to contact consultants who could help you to understand the challenges involved in starting a new job. Consultants thus take up too many diverse areas, may lose focus, and so up single-mindedly. Jaise main pehle bola ki aap how many However, many consultancies have had real success stories, and going to them, one can help you plan your ventures, your dreams, that is to say. You can visualize. It has been estimated that most jobs are not advertised in a competitive job market. Most employees actually expect applicants to take the initiative. It has been estimated that one third of the vacancies for graduates are not advertised publicly. Particularly in a competitive job market, it can also be cost effective for the employer to draw a limited but well qualified and motivated self-referred pool of candidates. इसका मतलब ये होता है कि आजकल ये जॉब का जो ढूंढने का तरीका होता है ये तरीका भी बदल गया है तो आपको एक अपना प्रोफाइल बना के आपको शॉर्टलिस्ट करके आप कैसे कर पाओगे वो रिमेम्बर टू कीप ए रिकॉर्ड ऑफ योर नेटवर्क एंड कॉन्टैक्ट्स आपका नेटवर्क और कॉन्टैक्ट्स जितने ज्यादा लोगों के साथ या संस्पर्श में आप आओगे मतलब एंड फॉलो देम अप फ्रॉम टाइम टू टाइम टू लेट देम नो यू आर एक्टिवली सीकिंग वर्क टू अपडेट देम ऑन योर प्रोग्रेस और टू से सिंपली से थैंक यू इवन Never underestimate the effectiveness of personal contacts. आप जितना ज्यादा हो सके उतने लोगों के साथ अपना तालमेल बैठाएं, फ्रेंडशिप बढ़ाएं मतलब. That is to say, have a wide area of personal contacts. So that जब उन लोगों को पता चलेगा कि you are seriously searching a job for your own, they may help you in some way or other. They may. Don't take on the mind that उसको बोलने से क्या होगा, वो क्या कर पाएगा. Don't think like that. क्योंकि कभी कभार कभी भी कोई भी किसी का किसी ने काम काम में आ सकता है ऐसा नहीं कि कोई किसी का काम में नहीं आएगा जितना ज्यादा हो सके कॉन्टैक्ट एरिया जो है पर्सनल रिलेशन जो है वो आप उसको बढ़ाओ और बीच बीच में उनके साथ कॉन्टैक्ट में रहो सिंपली अगर कुछ नहीं होता है तो थैंक यू करने के लिए से सिंपली अवर फोन अगर आप कैसे हो ठीक ठाक हो कि नहीं और वो तो ऑब्वियसली पूछेगा ना आप क्या कर रहे हो आपका क्या चल रहा है नहीं पढ़ाई अभी चल रहा है ढूंढ रहे हैं नहीं मिल रहा है जॉब सो ही कैन ऑफ सम हेल्प ही कैन Injective some idea. Aim to track down the most relevant person and their job title. कभी किसी ऑफिस में अगर ऐसा नहीं कि आप किसी के साथ मतलब कोई रेफर कर देगा आप जाओगे यू मस्ट बी सेल्फ रेफर्ड मतलब कभी कोई जब बुलाने से पहले यू मस्ट सर्च द जॉब जैसे सर्चिंग मतलब कि सर्च करने के लोग क्या कुछ नहीं पा जाते हैं और आप जॉब नहीं मिलेगा मिलेगा लेकिन हमारा जो तरीका होता है हम अच्छे से सोच माने सर्चिंग जो होता है वो सही तरीके से नहीं होता है तो कुछ जॉब के साथ हमारा रिटेन इंटरव्यूज होता है हम रिटेन में क्वालिफाई नहीं कर पाते हैं जहां रिटेन क्वालिफाई करते हैं वहां भाईवा में कट जाते हैं तो प्रिपरेशन ठीक से नहीं होता है तो इसमें थोड़ा बहुत कुछ कुछ डेफिनेशन आएगा तो वोकैबुलरी में आई हैव बीन इन दिस जॉब सो लॉन्ग दैट आई फील माई करियर लेस स्टैटिक कट हो जाएगा आप अगर रेडी नहीं रहोगे मतलब कि ज्यादा बार आप अगर सोचेंगे नहीं नया चीज के बारे में कैसे कैसे एक जॉब मिल गया तो यू विल बी गेट सैटिस्फाइड विद इसमें प्रमोशन भी रहा होगा तो आपको पता नहीं रहेगा कि
डिपार्टमेंटल एग्जाम्स होता है, यू कैन गो फॉर सो दैट इंटरव्यूज, बाय दैट वे प्रमोशन लेकर के आप आगे भी बढ़ सकते हो। जॉब में आपको मिल सकता है क्या, प्रमोशन मिल सकता है, सैलरी बढ़ सकता है, नहीं होता है। वी आर सैटिस्फाइड विद, जो जितना मिलता है उसी में हम सैटिस्फाइड होके रह जाते हैं। सो द पॉइंट इज यू मस्ट नॉट डू दैट थिंग, यू मस्ट बी सीरियसली सर्चिंग अबाउट दैट पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट। एंड कुछ डेफिनेशंस आप लोगों को मैं बता देता हूं अभी। ए पर्सन हु वांट्स टू गेट टू द टॉप, आप में से कोई अगर कुछ टॉप करना चाहते हैं तो टॉप तक पहुंचना चाहते हैं, ए पर्सन हु वांट्स टू गेट टू द टॉप इज एम्बिशियस। ए सिंगल वर्ड आई कैन, आई एम टेलिंग यू सम ऑफ द सिंगल वर्ड्स दैट यू मे यूज, यू मे गेट टू यूज एज यू आर इन द जॉब सिनेरियो। सो ए पर्सन हु वांट्स टू गेट टू द टॉप इज एम्बिशियस। ए पर्सन हु कैन रिलेट टू अदर पीपल्स फीलिंग्स, वी कैन से ही इज एम्पैथेटिक। एम्पैथेटिक जैसे मैं बोला कि एक सोशल क्वालिटी है, एक पर्सनल क्वालिटी भी। एम्पैथेटिक मतलब सिंपैथेटिक फीलिंग अबाउट अदर्स। देन ए पर्सन हु एंजॉयज मीटिंग पीपल एंड न्यू सिचुएशंस, यू कैन से एक्सट्रोवर्ट। वो कुछ मिला जुला किस्म का आदमी है जो जो दूसरों के साथ मिलना जुलना, बैठना उठना, बात करना ज्यादा पसंद करता है, मतलब एक्सट्रोवर्ट। दो तरह का ये रहते हैं, एक वो रहते हैं जैसे मैं बोलता हूँ क्या, कुछ इंट्रोवर्ट रहते हैं अपने आप में खोए जाने वाले, और कुछ रहते हैं कि उनका सोशल कंटैक्ट होता है, बहुत सोशल कंटैक्ट में ज्यादा दिलचस्पी रखते हैं वो। ए पर्सन हु इज ऑलवेज ऑन टाइम, जो पर्सन ऑलवेज ऑन टाइम होता है उसको हम क्या बोलते हैं, पंक्चुअल होता है, जो ऑन टाइम हर बार सही समय पे सही काम करने वाला। ए पर्सन हु कैन बी काउंटेड अपन, डिपेंडेबल, रिलायबल हम इसको बोल सकते हैं, रिलायबल, डिपेंडेबल। सो देन ए पर्सन हु कैन चेंज पीपल्स ओपिनियंस, पर्सन हु कैन चेंज तो ऐसे करके भी कोई आपको पर्सुएड कर सकता है, वो पर्सुएड टाइप का पर्सनालिटी होता है। तो ए पर्सन हु डज नॉट इजीली गेट रफल्ड, जो रफल्ड नहीं होता है, मतलब डायनामिक, आपको डायनामिक मतलब कार्यदक्ष, यू मस्ट बी, मतलब जितना चाहिए, मतलब जितना इफोर्ट आपको देना चाहिए किसी काम में तो आपको देना पड़ेगा, वो अगर आप होते हैं तो यू बिकम पर्सुएसिव, यू बिकम डायनामिक। नाउ इनोवेशन एंड डायनामिज्म, टू थिंग्स, कुछ नए तरीके से सोचना, और हर बार जो कोई बोलने से पहले भी जो काम आप लोगे मतलब साथ में, तो इसको नई तरीके से करने के लिए सोचोगे, मतलब तब जाके काम बनेगा, तब जाके काम बनेगा। सो द पॉइंट इज बट व्हेन यू आर इन सर्च, इन सर्च फॉर ए जॉब, आप जॉब ढूंढ रहे हो, तो जॉब ढूंढ रहे हो तो इसमें क्या होगा, तो सोशल कॉन्टेक्ट को ज्यादा बढ़ाना पड़ेगा, जिस चीज के साथ जितने ज्यादा लोगों के साथ आप मिल सकते हो मिलो, और हैव अ रिकॉर्ड, आपको बीच बीच में उन लोगों के साथ कांटेक्ट में रहना पड़ेगा, एंड अपने आप को उसी हिसाब से आप तब तक तैयार करोगे। जितने ज्यादा लोगों के साथ हम मिलेंगे उनका सक्सेस सुनेंगे, वो लोग तो बात करेंगे, मतलब बात करेंगे वो लोग, दे विल बी टेलिंग यू अबाउट लाइफ स्टोरीज। उनके टाइम में ये था से कि टाइम में शायद इजी था, अभी नहीं, इट इज कॉम्पिटिटिव वर्ल्ड, ओवर द वर्ल्ड इज कॉम्पिटिटिव। करना क्या पड़ेगा, आपको अपने आप को तैयार करना पड़ेगा उसी, कुछ सोशल क्वालिटीज, कुछ सोशल क्वालिटीज, कुछ पर्सनल क्वालिटीज, कुछ प्रोफेशनल क्वालिटीज को आपको बढ़ाना पड़ेगा, जैसे लोग आपको ढूंढेंगे। reading you out about one profile my name is Sam Anwar, I'm in my final year of economics major
आई हैव मेनी ड्रीम्स विच आई एम डिटरमाइंड टू फुलफिल आई विश टू जॉइन यूनेस्को हियर आई वुड लाइक टू वर्क ऑन प्रोजेक्ट्स इन्वॉल्विंग अंडरप्रिविलेज्ड चिल्ड्रन माय ड्रीम इज टू क्रिएट ए वर्ल्ड वेयर नो चाइल्ड गोज हंग्री माय ग्रेटेस्ट जॉय इज टू सी ए स्माइल ऑन अ चाइल्ड्स फेस इन ऑर्डर टू फुलफिल माय एंबिशन आई एम ऑल्सो ए मेंबर ऑफ द कॉलेज सोशल वेलफेयर क्लब सो वी हैव टेकन अंडर आवर केयर a nearby slum cluster. I do voluntary teaching there. I teach both adults and children. I go there twice a week in the evenings. You see, this is a profile for you people. And so he is getting. वो जो काम कर रहा है वो क्या कर रहा है slum. पास में एक slum है वो slum में जाता है बच्चों को बूढ़ों को भी पढ़ाता है क्योंकि वो आगे चल के यूनेस्को में जाने के लिए कोशिश कर रहा है तो पॉइंट इज तो इन दिस यूनिट क्रिएटिव जॉब हंटिंग क्रिएटिव जंग और जॉब हंटिंग क्या होता है मतलब कि आप कुछ नए तरीके से आप जॉब को ढूंढोगे खाली पेपर एडवर्टाइजमेंट पढ़ा तापर गोटे अप्लाई करदेबा और किसी करवानी परवर्ती कनसिक्वेंट वर्क किसी करवानी सेमती हम ना तो आपको कौन करा पड़ो गोटे जो जब आप देखुं जो गोटे एडवर्टाइजमेंट ब्लांक वैकेंसी बाहर जो अप्लाई करवा से जब टी कौन से जब कौन कौन कर कौन से जॉब रे डिमांड कौन सिटी को को प्रकार रो काम करे को पड़े ऑफिस आवर केते समय केते टंका से माने सैलरी दउचुती को टाइप रो काम अछि सिटी दिन को केते घंटा परिश्रम करे को पड़बो केते लोक संग रे मिसो पड़बो को टाइप रो लोक माने प्राइस से ऑफिस को आसुथबे एंती यू गो ऑन एक्सप्लोरिंग एज मच एज इंफॉर्मेशन पॉसिबल ऑन दैट थिंग दैट इज व्हाट वी कॉल प्रोफेशनल अवेयरनेस देन वो प्रोफेशनल अवेयरनेस के बाद क्या होगा ना आपको अपना क्वालिटी माने आपण माने निजे निजर क्वालिटी माने भी बढ़ाइबे मु जदि बहुत शीघ्र रागी जाउची गोटे कथा रे रागी जाउची बा विरक्त हे जाउची ताले मो पब्लिक सेक्टर रे काम करबा कथा नहु पब्लिक लाइफ जोटी बेसी पब्लिक आस्थुबे जाउथिबे से लेवल को मु जिबा कथा नहु तार अर्थ हैला जिबा कथा अर्थ हैला लोक त आसीबे जोटी आसीबे बहुत बहुत प्रकार रो लोक आसीबे किए गोटे भलो लोक थिबो किए गोटे रागी लोक भी थिबो से रागी गला एवं आपण माने रागी गले कहले आपण जतबेले रागीले सेतबेले कोन हबो ना सेतबेले आपण जो ऑर्गेनाइजेशन पई काम करूचोति से ऑर्गेनाइजेशन रो छवि जोटा अछि से छविटा That is the thing. So, आपको क्या करना पड़ेगा खाली एक प्रोफेशनल नॉलेज रखना पड़ेगा ये जरूरी नहीं जरूरी होता है कि यू शुड बी पर्सनली ग्रूमिंग योरसेल्फ आपका जो अपना क्वालिटी होता है उसको भी बढ़ाना पड़ेगा बहुत बार ऐसा होना पड़ेगा कि आपको पैसिव लिसनर आपको बहुत लिसनर होना पड़ेगा आपको पैसिवली बहुत बहुत समय तक आप सुनोगे तब जाके आप एक या दो बात बोलोगे तब जाके काम बनेगा तो सुनना भी जरूरी होता है कभी कभी तो दैट इज द थिंग खाली गेटिंग इज अब क्रिएटिव जो जॉब हंटिंग आजकल के हिसाब से कोई जॉब के लिए आप अपने आप को काबिल समझते हो दैट मींस व्हेन यू आर अप्लाइंग फॉर ए जॉब थिंक दैट व्हाट दैट जॉब डिमांड्स फ्रॉम यू वो जॉब का आपसे क्या एक्सपेक्टेशन है व्हाट यू हैव टू डू फॉर दैट पर्टिकुलर जॉब जब भी करो कोई छोटा सा भी जॉब हो जॉब इतना बड़ा होगा या उस हिसाब से होगा ऐसा नहीं तो मतलब कि जैसे आई कैन टेल यू कि कोई बड़े आदमी जैसे बोले आप अगर कभी आपको माउइंग द लॉन घास भी अगर काटना पड़ता है ना तो आप नंबर वन बनो अव्वल नंबर का घास काटने वाला तब भी आप डिमांड में रहोगे कभी अगर आपको यू कैन बी हैव द सेल्फ एम्प्लॉयड जिसमें सेल्फ एम्प्लॉयड के बारे में भी एक चैप्टर आएगा तो आप एक कार डेकोरेटर का काम कर रहे हो तो कार को सीजन में जब कार मैरिज आएगा ये आएगा कार डेकोरेशन कर रहे हो तो आप जब कार डेकोरेशन कर लोगे तो ऐसा करना कि जो भी देखेगा पूछेगा कि कहां से किए हो तब आपको आप क्लिक करोगे तो ये एक दिन में एक्सपर्टाइज नहीं आता है वन कैन नेवर बी एन एक्सपर्ट ओवरनाइट यू हैव टू गो फॉर इट कंसिक्वेंटली आपको धीरे धीरे चल के आगे चल के जाना है जैसे मैं बोल रहा हूँ कि आज आप सोच लो कि आई एम गोइंग टू बी डेडिकेटेड और कल सुबह आप डेडिकेटेड हो जाओगे ऐसे नहीं होता है तो आपको डेडिकेशन जो है वो हैबिट के हिसाब से आपको अपने आप को ढलना पड़ेगा वो समझे कि डेडिकेशन क्या होता है डेडिकेशन ये होता है कि होल हार्टेड या सिंगल पॉइंटेड कमिटमेंट टुवर्ड्स ए जॉब आपको अगर दो घंटा पढ़ना है मतलब इस काम के लिए या ये पढ़ रहे हैं नोट्स कर रहे हैं सुन रहे हैं तो दो घंटे के लिए सुन रहे हैं तो दो घंटे मतलब दो घंटे सुनना है तो दो घंटे में आप किसी दूसरे के साथ बात कर रहे हो इधर उधर जा रहे हो कुछ खाना वाना खा रहे हो साथ में सुन रहे हो बीच में कुछ हाँ सर वो तो बोले थे लेकिन हमारे पास तो बुक नहीं है तो मैं तो यहाँ तक जब भी बोल रहा हूँ तो साथ में बोल के जा रहा हूँ बुक्स जरूरी होता है लेकिन बुक्स के साथ भी कुछ पर्सनल एक्सपीरियंस का भी कुछ होता है कुछ
अनुभूति से आप लोग सीख पाओगे, तो सारे खत्म हो जाएगा। क्वेश्चन आंसर सेशन जब आएगा इसके बाद हम पूछेंगे, ठीक है, तो आपको कोई कोई डाउट वाउट क्या पूछेगा कोई? सर आप सब बोले जो, लेकिन बुक्स कब मिलेगा? तो गया मेरा तो जो बोल रहा हूँ तो ये बेकार गया मतलब। सो डेडिकेशन, कमिटमेंट, ये सब होता है, आपको धीरे धीरे करके ये मिल जाएगा। लेकिन जब तक आप अपने आप को डेडिकेटेड या कमिटेड नहीं साबित कर पाओगे तो अच्छे जॉब मिलना मुश्किल हो जाएगा। दैट इज द पॉइंट। एंड जो यूनिट अभी हम डील कर रहे हैं, तो रेस्पॉन्डिंग टू जॉब एडवर्टाइजमेंट्स, तो एडवर्टाइजमेंट एक जॉब एडवर्टाइजमेंट को मैं रीड आउट कर लूंगा, उसके बाद उसको कैसे हम अटेम्प्ट करेंगे, क्योंकि यहाँ जो जैसे कि एक इस यूनिट में पहुंच के रेस्पॉन्डिंग टू जॉब एडवर्टाइजमेंट्स, जॉब का तो एडवर्टाइजमेंट कभी कभी निकलता है, लेकिन कैसे मैंने कैसे हम अप्लाई करें, मतलब हाउ टू अप्लाई प्रोफिटेबली, ऐसे एप्लीकेशन में क्या होना चाहिए, क्या चीज होना चाहिए, कैसे लिखना चाहिए, मीन्स हाउ टू राइट सच ए ब्यूटिफुल एप्लीकेशन दैट द मैन हु सीज योर एप्लीकेशन बिकम्स और इज कंपेल्ड टू कॉल यू फॉर एन इंटरव्यू, दैट इज द थिंग। सो आपको देखना पड़ेगा कि द स्कूल ऑफ साइंसेस इनवाइट्स, ये लोकेशन है इग्नू का मैदान गड़ी न्यू दिल्ली, डेट डेट लिस्टेड 1st August। So the thing is that you see the school of sciences invites application from candidates for the position of 2 full-time senior consultants in physics. They will be involved in helping the faculty in developing theory and practical components of physics electives of BSc CBCS program. IGNU vacancy details, number of posts, 2, number of the posts. Senior consultant as limit, the maximum as limit for these posts is 68 years on the date of advertisement. Essential qualification, PhD in physics with minimum 10 years teaching experience at undergraduate or PG level. Desirable, teaching of electronics, optics, electromagnetic theory, nuclear physics, quantum mechanics, thermodynamics and statistical mechanics at undergraduate or postgraduate level along with other physics courses. Second, experience of writing textbooks and SLMs at undergraduate or PG level. ये criteria है job का। तो respond कौन करेगा? How to apply? इसमें लिखा हुआ होता है selection procedure. Candidates will be selected through an interview. How to apply? Eligible candidates can attend the interview along with the application in the prescribed format with original documents and xerox copies of the same on 31st August 2018, last date of receipt of application, 31st August, advertisement number 2, advertisement क्या ये number होता है, date होता है, तो basically what you will have to go for, कि कौन दिया है ये advertisement, IGNU, किसके लिए दिया है, post क्या है, senior consultant in physics, what does the job demands, job का demand क्या है, करना क्या पड़ेगा, books भी लिखना पड़ेगा, और बच्चों लोगों को जैसे काउंसलिंग में हेल्प करना पड़ेगा, टीचर लोगों को मटेरियल प्रोड्यूस करने में, जो मटेरियल जैसे बुक्स ई ज्ञान कोर्स में जो सब बुक्स सब डाला गया है उसको बनाने में, प्रिपेयर करने में हेल्प करना, कभी काउंसलिंग का क्लास लेना, ये सब काम करना पड़ेगा। एंड एज लिमिट क्या दिया है, 68 रिटायर्ड के बाद, मतलब फुल टाइम दे के वहाँ आप काम करोगे। ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो ये बुक्स आप लोगों के लिए प्रिपेयर करते हैं, कि सबको पता होता है कि आप यू आर नॉट रेगुलर स्टूडेंट, सो ऐसे होता है, इट्स ब्यूटीफुली बुक्स आर रिटन, दिस बुक्स आर वेरी ब्यूटीफुली रिटन, कि घर बैठे भी आप ये कर सकते हो। और हमारा काम होता है, जैसे आज मैं आपके लिए काउंसलिंग के लिए बैठा हूँ, तो मेरा काम होता है कि थोड़ा बहुत आपको आइडियाज दे के हम कोर्स के लिए प्रेरित कर लें। वी आर हियर टू एनकरेज यू टुवर्ड्स द कोर्स, कि कोर्स का डिमांड ये है, आप उसी हिसाब से कैसे कर पाओगे, और थोड़ा बहुत आइडियाज ये लेके आप असाइनमेंट लिखोगे। आप ऐसे कंसर्न में मत रहो कि खाली असाइनमेंट कैसे लिखा जाएगा, एग्जाम में कैसे अच्छा मार्क्स लाएगा, तो ये बात नहीं होता है। तो थिंग इज यू लर्न इट फॉर योर लाइफ, कि ये आपको जरूरत में आएगा। जैसे यहाँ कोर्स कंप्लीट कर लोगे, उसके बाद कोई भी कोई आप सेल्फ एम्प्लॉयड हो सकते हो, कहीं कहीं जाके काम करोगे, तो काम जब करोगे तो इसमें बात यह है कि इंग्लिश हर जगह आपको यूज करना पड़ेगा। हम कभी तुम नहीं कर पाओगे तब बोल के थोड़ा बहुत हिंदी आपको बोल देते हैं, लेकिन ऐसा नहीं होता है हर बार। यू हैव टू ट्राई टू डेवलप योर इंग्लिश स्पीकिंग, आपको इंग्लिश बोलना जरूरी है। छोटा छोटा सेंटेंस हो, सर आई गो, आई कम, आई एम मीटिंग, ऐसे छोटा छोटा सेंटेंस अपने दोस्त लोगों के साथ, अपने कोई भी कलीग, कोई भी फ्रेंड,
इसके साथ आप धीरे धीरे बोलो, क्या होता है हमारे यहाँ बहुत सारे बच्चे जानते हैं इंग्लिश बोलना लेकिन जब कभी बोलते नहीं किसी के साथ, इसलिए क्या होता हैबिट नहीं होता है। तो हैबिट नहीं होता है, जब जरूरत होता है बोलने के लिए तब बोल नहीं पाते हैं। तो इंटरव्यू में, इंटरव्यू तो हिंदी या उड़िया में नहीं होगा ना, सारे इंटरव्यूज और सारे जो बुक्स है आप प्रिपेयर करोगे, जैसे जीके का हुआ, जनरल स्टडीज का हुआ या मेन कोर्स बुक का हुआ, सारे बुक तो इंग्लिश में लिखा हुआ होता है। तो पॉइंट इज टू एक्सेल इन द आर्ट, तो आपको एक फॉरेन लैंग्वेज में, ज्यादातर इंग्लिश जेहेतु स्कूल में आप पढ़े हो, सब इंग्लिश आप लोग पढ़े होंगे, तो इसलिए इंग्लिश में थोड़ा थोड़ा छोटे छोटे सेंटेंस करके आप बात करना सीखो धीरे धीरे। तो तरीका होता है कि कैसे प्रोनाउंस किया जाएगा, सही प्रोनाउंसिएशन हमको नहीं आता है तो कभी कभी क्या होता है हैबिट नहीं होता है, हम वेयर बोलते हैं, कोई लोग आर नहीं बोलते, वेयर, सो वेयर डू यू कम फ्रॉम, वी डोंट अंडरस्टैंड व्हाट ही इज सेइंग, हम कैसे एडजस्टेड हैं, हाउ मच वेयर डू यू कम फ्रॉम, ऐसे कोई तो इतना चिल्ला के तो इंग्लिश में बात नहीं करते हैं। तो ये तो हम अब तक बोले कि सब स्पोकन होना पड़ेगा आप लोगों को, वेयर डू यू कम फ्रॉम, व्हाट आर यू डूइंग, व्हाट यू शुड डू, दे मस्ट बी प्लीजेंट। लैंग्वेज किसी को गाली देने के लिए थोड़ी ना यूज होता है। The point is, so you should be soft-spoken, and ये जो चीज़ है, आपको responding to job advertisement, जैसे मैं बोल देता हूँ आप लोगों को थोड़े बहुत line, कुछ कुछ मुझे theory भी आपको बताना पड़ेगा, तो पढ़ रहा है इसलिए, you see, thousands of employees, employers are classified, use classified ad columns as a means to advertise vacancies, and even more people respond to these ads, but only a few applicants ever get a positive response. You may think so, why bother with these ads? If you consider the competition for one job, it may seem a futile operation, but there are a few secrets for responding a job ads. If you make use of these tips, your chances of landing the job increase tremendously. This is the benefits of responding to a job ads. And how to use the classified ads? Step one, कैसे करना है? Select the advertising vehicle. Subscriber purchase the newspapers. Then आपको क्या करना पड़ेगा? Scanning process. If you are a beginner, जैसे आप लोगों में से कोई कोशिश कर रहा होगा, तो mark the entry level jobs. पहले पहले जो job है, जो experience नहीं मांगते हैं, उसी type का job आप choose करो, उसको apply करो. They may not be deliberately directly apply to you. So, आपको क्या करना, make a list. आप एडवर्टाइजमेंट देख रहे हो तो अपने हिसाब से एक दो तीन करके आप बनाओ, अपना प्रोफाइल रेडी करना. अगले चैप्टर ये आएगा कि अपना प्रोफाइल कैसे रेडी करें, तो अपना प्रोफाइल रेडी करके रखना और साथ में स्पीकिंग इन इंग्लिश, कोई भी चीज के बारे में, कोई पर्सन आपको, जैसे मैं पहले बोला था कि आपके गली में या आपको पढ़ाया हुआ कोई टीचर, कोई प्रिंसिपल, कोई आपका रिलेटिव जो बड़े पोस्ट पे है, तो आपको उनका कुछ कुछ चीज तो अच्छा लग रहा होगा ना, तो उसी के बारे में आप किसी दूसरे के साथ बात करना और इंग्लिश में बात करने के लिए कोशिश करना कि उसका ड्रेस सेंस अच्छा है, तो आउटर इम्प्रेशन जो होता है, इनर क्वालिटीज, कोई अच्छा बात करता है, कोई कहानी सुना के बोलता है, कोई तुम्हारे हिसाब से बोलता है, तो दैट मीन्स द सोशल क्वालिटीज इज वेरी फ्रेंडली इरिस्पेक्टिव ऑफ एज, वो आपके साथ बहुत अच्छे से घुल मिल जाता है, आपका पॉइंट या आपका प्रॉब्लम को आपके हिसाब से सोचने के लिए कोशिश करता है, तो ये एक बड़ापन होता है। आप लोगों को उन्हीं में से ये सब बात सीखना पड़ेगा, क्योंकि इंटरव्यूज में ऐसा नहीं होता है कि दो चार या दस क्वेश्चन पूछ लिए और दस क्वेश्चन का आंसर दे दोगे तो जब मिल जाएगा। आगे चल के हाउ टू फेस एन इंटरव्यू आएगा दूसरे ब्लॉक में, कल या परसों ये क्लास हम डील करेंगे हाउ टू फेस एन इंटरव्यू प्रिपेयरिंग। कोई भी 10 में से कोई एक भी क्वेश्चन का आंसर सही नहीं रहेगा, फिर भी जब आपको मिल जाएगा, क्योंकि वहाँ साइकोलॉजी ज्यादा होता है, आप कैसे बैठते हो, क्रॉस लेग्ड बैठते हो या नहीं, आप जब आंसर देते हो तो टेबल पे हाथ रख के बोलते हो या हाथ थाम के, जैसे मतलब अपने लेप पे या जंघे पे, जैसे मैं बोल सकता हूँ कि पुटिंग योर हैंड्स ऑन योर थाइज इफ यू कुड आंसर दैट पर्टिकुलर थिंग, और जैसे ही क्वेश्चन सुन जाते हो तो डू यू गल्प, जैसे बहुत बार ऐसा होता है हम गल्पिंग डाउन करते हैं तो साफ करके इसके बाद बोलते हो, या स्क्रैचिंग ऑफ द हेड्स वो नर्वसनेस के साइन होता है, ये सब बहुत डिटेल्स में है। तो बट द पॉइंट इज दिस इज फर्स्ट यू हैव टू थिंक ऑफ वन एडवर्टाइजमेंट एंड देन आपके हिसाब से आप जो जब सर्च कर रहे हो तो एडवर्टाइजमेंट उसी हिसाब से फाइंड करना,
जैसे अभी अनदर एग्जांपल आई कैन गिव यू हियर इज ए फास्ट ग्रोइंग फैशन ज्वेलरी मैन्युफैक्चरिंग कंपनी बेस्ड ऑन सिंगापुर इज लुकिंग फॉर द एक्सपेंशन ऑफ इट्स मार्केटिंग डिविजन. यू सी वी क्लियर फ्रॉम द वेरी बिगिनिंग ए फास्ट ग्रोइंग फैशन ज्वेलरी मैन्युफैक्चरिंग कंपनी मतलब ज्वेलरी बनाने वाला ये कंपनी है तो बेस्ड इन सिंगापुर. इसका हेडक्वार्टर अभी सिंगापुर में है. इट इज लुकिंग फॉर सर्चिंग फॉर एक्सपेंशन ऑफ इट्स मार्केटिंग डिविजन. तो मार्केटिंग डिविजन में आप लोगों को काम करना पड़ेगा मतलब. तो नीचे लिखा है देखो कैपिटल लेटर में बस में रहेगा आपके पास अगर बुक रहेगा तो बुक 32 पेज में ये है. तो रिक्वायर्ड आर सेल्स ऑफिसर्स एरिया सेल्स मैनेजर्स अकाउंटेंट ऑफिस असिस्टेंट कम कंप्यूटर ऑपरेटर्स. इतने सारे जो जहां मार्केटिंग डिवीजन उसका खोलेगा मतलब वहां सेल्स ऑफिसर्स रहेंगे एरिया सेल्स मैनेजर रहेंगे अकाउंटेंट रहेंगे ऑफिस असिस्टेंट कम कंप्यूटर ऑपरेटर्स रहेंगे. इतने सारे पोस्ट के लिए आप अपने हिसाब से अपने क्वालिफिकेशन के हिसाब से अपने जरूरत के हिसाब से आप इसको अंडरलाइन करो कि आप किस कैटेगरी में जा सकते हो. तो इसके लिए फिर क्या कैंडिडेट्स मस्ट बी ग्रेजुएट्स विद 3 to 5 ईयर्स ऑफ एक्सपीरियंस इन सेलिंग और मार्केटिंग प्रोडक्ट. जो सेलिंग माने जो मार्केट जाके बेचना जो सेल्स एग्जीक्यूटिव अगर कोई पूछ रहा है तो जैसे सैलरी नो बार नीचे एक कैपिटल लेटर में लिखा होता है सैलरी नो बार मतलब कॉम्पिटेंट इफ यू प्रूव योर क्रेडेंशियल्स आप अगर अच्छे काम करते हो तो सैलरी आपको अच्छा मिल सकता है. जैसे फॉर प्रायर अपॉइंटमेंट कॉन्ट्रैक्ट उसी प्रायर अपॉइंटमेंट अप्लाई करने से पहले यू शुड गो फॉर अपॉइंटमेंट. तो ये नंबर को कॉल करके आप अपना समरी बेस्ट बायोडाटा दे सकते हो उसके बाद अप्लाई कर सकते हो. द थिंग इज व्हाट काइंड ऑफ माने यू हैव टू आस्क द क्वेश्चंस योरसेल्फ कि ये कंपनी कैसा है सिंगापुर बेस्ड कंपनी है तो इसमें जॉब का जो आप सोच रहे हो कि सेल्स एग्जीक्यूटिव रहेगा तो इसमें क्या हो सकता है. तो इसलिए एक नंबर जो दिया गया है इसी नंबर से किसी एक नंबर को आप पूछो और बात करो जैसे कि कैसे किया जा सकता है मतलब. तो एक सेल्स ऑफिसर होने के लिए आपके पास क्या क्या होना चाहिए. एक पेज 34 में यू सी सम क्वालिटीज आर देयर गिवन ओवर देयर. आप अगर बुक है नहीं तो आप डाउनलोड करके अगर बुक्स जाकर के बाद में अगर पढ़ोगे तो भी आप पढ़ सकते हो आज रात को और कल भी जो जब क्लास होगा तब यू कैन आस्क ऑल्सो द क्वेश्चंस इफ यू हैव सम डाउट्स ओवर हियर. द पॉइंट इज तो कहां से मिल सकता है जैसे हम बात कर रहे हैं अभी कि जो क्रिएटिव जॉब सर्चिंग होगा तो कहां कहां से आपको मिल सकता है. जैसे न्यूज़पेपर से हुआ इंटरनेट से हुआ देन पोस्टर्स एडवर्टाइजमेंट्स एंड हैंडबिल्स कभी कभी आ जाता है. तो ये एक क्लूज होता है एक बड़े सब यूज ये होता है. तो थोड़ा बहुत जो सोर्सेस होते हैं उस सोर्सेस का डेफिनेशन भी हम आपको बता रहे हैं अभी. तो एडवर्टाइजमेंट प्रिंटेड ऑन सम स्मॉल पीसेस ऑफ पेपर एंड डिस्ट्रीब्यूटेड विद द न्यूज़पेपर और स्टॉक ऑन वॉल्स और की प्लेसेस फॉर पीपल टू सी. ये सब आप देख रहे हो कि न्यूज़पेपर में एक छोटा सा लीफलेट जैसे आ रहा है तो नहीं तो कभी इलेक्ट्रिक पोल पे या कोई वॉल पे बाउंड्री वॉल पे लगा हुआ होता है. इसको क्या बोलते हैं इंग्लिश में हैंडबिल्स. तो हैंडबिल्स से हम जान सकते हैं नोटिस बोर्ड डिफरेंट जगह का नोटिस बोर्ड जो ऑफिसेस होता है ऑफिस का खुद का नोटिस बोर्ड होता है उसमें वैकेंसीज निकल सकता है इंटरनेट पे निकल सकता है. वेब का एड्रेस होता है वेबसाइट का जो एड्रेस होता है बहुत सारे आजकल का डिजिटल वर्ल्ड में वहां मिल जाता है. न्यूज़पेपर में एड निकलता है कभी पोस्टर और रेडियो में भी कभी कभी वैकेंसीज का जो नोटिस आता है मतलब विज्ञापन आता है एडवर्टाइजमेंट आता है कि पोस्ट निकला है एंड यू शुड अप्लाई फॉर. बट बिफोर अप्लाइंग द कंसेप्ट इज यू शुड बी नोइंग हाउ टू गो फॉर दैट पर्टिकुलर थिंग्स. द थिंग लेट अस स्टार्ट विद सम कुछ थोड़ा बहुत कुछ ग्रामर हम कर लेते हैं इसके साथ. योर जॉब विल इंक्लूड राइटिंग जो बहुत बार होता है कि नॉन फाइनाइट वर्ब फॉर्म्स हमको यूज करना पड़ता है एक ग्रामर. ये छोटा सा ग्रामर का कंसेप्ट दिया है मैं आपको ये बता दे रहा हूँ. तो नॉन फाइनाइट वर्ब फॉर्म्स होता है फाइनाइट वर्ब्स कौन से वर्ब होते हैं फाइनाइट वर्ब्स वर्ब्स आपको पता है वर्ब्स होता है जो एक्शन हमें समझाता है जिस जो पदरु किसी गोटे काम सूचना मिले से क्रिया पद. तो क्रिया आम दि प्रकार कथा कर जो टेन्स यूज कर क्रिया अच्छा जो मन टेन्स सागर किसी लेनदेन ना जो टेन्स सागर जो मन जो क्रिया मन किसी लेनदेन ना से मन को आम नॉन फाइनाइट वर्ब फॉर्म्स कहीपर और नॉन फाइनाइट वर्ब फॉर्म्स गुड़िक चार प्रकार जमीपर. सपोज आई एम राइटिंग ए लेटर एंड आई वाज राइटिंग ए लेटर
इसमें टेंस हमको एम और वाज से पता चल जाता है, तो राइटिंग का कुछ लेन देन नहीं होता है। तो राइटिंग क्या होता है, राइटिंग एक टाइप का नॉन फाइनाइट भाव फॉर्म हुआ। तो नॉन फाइनाइट भाव फॉर्म्स बा असमापिका क्रिया ओडिया रे कहले हबो सेटा असमापिका क्रिया। असमापिका क्रिया चार प्रकार रहि परिवो। v1 फॉर्म भी केबे केबे जो माने नॉन फाइनाइट भाव फॉर्म्स रे आसी परिवो केम देखो सी हेल्प मी डू द एक्सरसाइज। इसमें भार पहला भार जो होता है हेल्प होता है, ये v2 फॉर्म में है। और जो डू द एक्सरसाइज वो डू होता है, डू v1 फॉर्म में है। और नॉन फाइनाइट भाव फॉर्म से डू से हमें कोई टेंस के बारे में पता नहीं चलता है, तो हेल्प या हेल्प्स होने से टेंस के बारे में पता चलेगा। और आप माने आई कैन टेल यू दैट द फर्स्ट वर्ब दैट कम्स इन ए सेंटेंस, एक सेंटेंस हम लिख देते हैं, इस सेंटेंस का जो पहला वर्ब होता है, जो भी फर्स्ट वर्ब होता है, एम गोइंग में पहला वर्ब कौन होगा, एम होगा। और गोइंग जो है वो सेकंड वर्ब में आएगा, वो वर्ब फ्रेज में जाता है। तो कभी कभी दो वर्ब ऐसे लगा हुआ होता है, जैसे हेल्प मी डू, आई वॉन्ट टू एक्सेल, तो टू एक्सेल वो टू प्लस v1 फॉर्म के साथ रहता है, वो भी एक नॉन फाइनाइट वर्ब फॉर्म होता है। ही वॉन्टेड मी टू डू द जॉब, आई वॉन्ट टू ईट एन आइसक्रीम, इसमें वॉन्ट v1 फॉर्म में रहा, प्रेजेंट टाइम में सेंटेंस में रहा आई वॉन्ट टू ईट एन आइसक्रीम, और ही वॉन्टेड मी टू हेल्प हिम। तो ये जो दो सेंटेंस हुआ, वॉन्ट के लिए हम ये पहला सेंटेंस को प्रेजेंट टेंस वाला सेंटेंस बोलेंगे, और वॉन्टेड के लिए उसको v2 या पास्ट टेंस वाला सेंटेंस बोलेंगे। तो पॉइंट इज जो दूसरा वाला रहा, ही वॉन्टेड मी टू हेल्प और आई वॉन्ट टू ईट, टू के बाद टू प्लस ईट या टू हेल्प जो होता है, ये दो चीज जो रहा ये होता है नॉन फाइनाइट भाव फॉर्म्स। तो नॉन फाइनाइट भाव फॉर्म्स, हर बार फाइनाइट भाव फॉर्म्स के साथ हम बात नहीं कर पाएंगे, तो कभी कभी हमको नॉन फाइनाइट भाव फॉर्म्स भी यूज करना पड़ेगा। तो नॉन फाइनाइट भाव फॉर्म्स बहुत बार हमको क्या करता है, हम बहुत बार हमको हेल्प करते हैं कि कैसे हम अपना बात बोलें। कभी कभी ऐसे जरूरत आ जाता है। तो जिन जिनके पास अगर बुक्स नहीं है, आप अगर बहुत सारे लोग ऐसे अगर बोल रहे हैं, तो ये ज्ञान कोश से ये बुक डाउनलोड करके आप पढ़ सकते हो। जो बुक कल, जैसे हम कल जो है बुक टू इस चैप्टर का, इंग्लिश एट द वर्क प्लेस, बुक टू का दो यूनिट हम खाली बात करेंगे। आज तो चार यूनिट बात हो जाएगा, अभी यूनिट 4 में हम है, और कल 5, 6 टुमारो वी विल डिस्कस 5 और 6। आप लोग उसी दो को डाउनलोड करके आज देख लीजिए, और उसी से आप अगर थोड़ा बहुत पढ़ के अगर आएंगे, या नहीं तो कुछ क्वेश्चंस उसी में जा करके देख के अगर पूछेंगे, तो आपको समझने में आसानी रहेगा। सो प्रिपेयरिंग फॉर द जॉब, जैसे मैं पहले बोला कि आपको कैसे प्रिपेयर करना पड़ेगा। तो फर्स्ट थिंग इज दैट अंडरस्टैंडिंग यूजिंग एक्सपांडिंग ऑन द कंट्रोल यू हैव ओवर द इंटरव्यूज, maybe the simple most important factor in your ability to get the job and want to help for the job you love. So first thing, what does it take? Personal traits such as friendliness, courtesy. Courtesy मतलब सही व्यवहार जो होता है, genuine interest. आप जो job के लिए apply करते हो, कभी ऐसे नहीं बोल देना कि और job try किया था नहीं मिला तो इसलिए इसी job में आ गया। जैसे ही आप ये बोल देते हो interview में, you will be summarily dejected. तो आप ऐसे कभी नहीं बोलना कि जेन्युइन इंटरेस्ट आपको दिखाना पड़ेगा इन द अदर पर्सन। गुड लिसनिंग स्किल्स, आपको सुनने का ये रखना पड़ेगा, धीरज रखना पड़ेगा। एन एबिलिटी टू इन्फ्लुएंस द एनवायरनमेंट रादर देन बीइंग कंट्रोल्ड बाय इट। आप कभी कभी कोई क्वेश्चन ऐसा आता है, क्या करें हमारे टाइम में ये नहीं था वो नहीं था, सो ये नहीं था आजकल के हिसाब से मेरे पास ये नहीं था, डोंट टेल लाइक दैट। आजकल के जो टाइम है, हम इसको बोलते हैं कि नॉलेज का एक्सप्लोजन का टाइम, एक्सप्लोजिवली नॉलेज इज अवेलेबल। नॉलेज का मानो जैसे विस्फोरण हो रहा है। आप सब घर में एंड्रॉइड मोबाइल सेट के साथ बोल रहे हैं, तो गूगल के साथ है, नेट है, सब बहुत बहुत किस्म का तरीका हो गया आजकल जानने का। मास मीडिया होता है, टीवी हो गया, टीवी पे न्यूज आता है, पढ़ाई भी होता है, अभी व्हाट्सएप मैसेज के जरिए आजकल वो कोरोना के लिए पढ़ाई होता है ऐसे। तो बहुत सारे ऐसे पेंडल्स आ गए हैं जहां आप नॉलेज गेन कर सकते हो। आप अगर ये बोलोगे कि नहीं सर, मुझे तो कहां से पता नहीं चला, कोई हमें नहीं बताया, क्या करें कहां में, तो दिस इज मींस यू लैक इन इंटरेस्ट, आपको इंटरेस्ट है नहीं। आप अगर इंटरेस्ट देते हो, आप अगर योर कमिटमेंट टुवर्ड्स दैट पर्टिकुलर कंसेप्ट, आप सीरियस अगर हो कि नहीं मुझे ये क्लिक करना है, मुझे ये जानना है, मुझे ये सीखना है, मुझे इंग्लिश में बात करना है। जैसे मैं अगर आई इफ आई कैन गिव द ब्राइट एग्जाम्पल ऑफ
तो इंग्लिश में बात करने का सबसे आसान तरीका होता है, जैसे जैसे आप तैरना सीखना चाहते हो, कैसे करोगे? आपको तो तैरना पड़ेगा ना, किसी तालाब में जाओगे या किसी किसी भी वाटर ये में जाओगे, वाटर बॉडी में, वहां किसी दूसरे के सहारे आप कर सकते हो, खुद भी कर सकते हो। हाँ, चांसेस है, खुद अगर इंस्पेक्टेड हो के नहीं करोगे तो चांसेस है कि डूब जाओगे या अपने आप को कुछ हानि पहुंचा लोगे। तो इसलिए हम क्या करते हैं, तो जो जिसको पता है पहले से उसी को साथ में लेकर के जाते हैं और सीखते हैं। लेकिन तैरना जो होता है किसको करना पड़ता है? हमको करना पड़ता है। हम किनारे पे बैठ जाते हैं स्विमिंग पूल का, और बड़ा सा बढ़िया सा बुक ओडिया रे लिखा है थी, भलो भलो बही पहरिया केमिति शिखिबे, ताकू धरिकी जदि से स्विमिंग पूल रो माने बंधरे बसिकरी आड़े बसिकरी स्विमिंग पूल ऊपर जो जगह अच्छी बसिया पे रेस्ट करिया पे सेठी बसिकरी आमे से बही टाकू बारंबार पढ़िले, ताकू लिखिले, नोट कले, अंडरलाइन कले, तो पहरा शिखिजिबा। पहरा शिखिबा पे आपनकू पानी भितर बुलिबा को पड़िबो। यू हैव टू जंप इनटू द वाटर एंड टू लर्न स्विमिंग। दिस इज स्विमिंग, गोटे स्किल अच्छी। स्विमिंग को शिखिबा पे आमको पानी भितरे जाइकरी पहुंचबा को पड़िबो एवं पहरिबा को पड़िबो। थरे दि थर आमको पानी किसी पी जीवा को पड़िबो, बुड़ी जीवा को पड़िबो, बेले बेले भारी व्यस्त लागिबो, आमे माने कोन करिबा कोन करिबा, जेतेबेले व्यस्त लागिबो सेतेबेले सक्सेस हेइ जीवो। ए जो हाथ गोड़ छाटिबा कथा हो, हाथ गोड़ छाटिले आपण विज्ञान सेठी शिखिबे जे अपसारित जल ओजन, आपण जो पानी रे हाथ पिटिले, हाथ पिटिया द्वारा जो पानी अपसारित होला से आपणकर बॉडी को फ्लोट कला बा फसेइकरी रखिले, आपण आगुको भासिले। टिके कॉन्शियस हेबे जेतेबेले दि चारिटा स्टेप कला परे आपण लागिबो आपण बुड़ी जाउ नाहंती, तापर आपण देखिबे बा खुशी खुशी कहीं। लाइक वाइज सब जो जितनी सब स्किल अच्छी से स्किल को अपन को निज को करे पड़े, जमती हमें स्पीकिंग इन इंग्लिश हमें कहूँ सेटा गोटे स्किल, तो से स्किल को अपन को कौन करे पड़े अपन मन को इंग्लिश रे कहे को पड़े। नोबडी इज गोइंग टू टेल यू माने आपन बुझी पर नांती कोई करी बा ओडिया रे कहले मु कहि परथंती बा हिंदी रे सर मु बेटर कहि परबी। सो हमें संति दे परन जदी मिली गला संति सुजोग कि जदी टिके भलो हे गेले से हुए तो कही पारंती जे अपन माने टिके ये करंतु टिके लोकल लैंग्वेज रे कही पारिबे कहि कि कहि देबे ताले सुविधा अछि, किंतु जदि से भले सुविधा नाही तमे कोन करिबे? तमको इंग्लिश कहे पड़ो, तेणु वाई शुड वी नॉट बिगिन फ्रॉम वेरी बिगिनिंग। एबे जोटा अपन माने लर्निंग स्टेज रे अछंती बोली मे कथा टि कहूची, कारण जो प्रिपेयरिंग फॉर द जॉब रे आसबो फर्स्ट कांसेप्ट आसबो जे अपन तो क्वेश्चन टा सुनिबे ना, तो क्वेश्चंस नोबडी आस्क्स यू इन हिंदी, क्वेश्चंस आर ऑलवेज पुट इन इंग्लिश। आप अगर इंग्लिश में हिचकिचा रहे हैं बोलने के लिए तो कोई हिंदी आपको बोल सकता है, या आप रिटेन में बहुत ज्यादा क्वालिफाई किए हैं तो उसी हिसाब से आपको ये चांसेस मिल सकता है। तो आपको पॉजिटिव साइड में क्या है, प्रिपेयरिंग कैसा करना पड़ेगा, तो सिलेक्शन प्रोसीजर के लिए क्राइटेरिया फॉर द विनिंग कैंडिडेट्स जो इंटरव्यू के लिए होते हैं तो क्या करना पड़ेगा, मतलब देखिए एबिलिटी टू इन्फ्लुएंस द एनवायरमेंट, परिवेश आपके हिसाब से होगा ये जरूरी नहीं, आपको परिवेश को अपने तरफ खींचना पड़ेगा, आपको कन्विंस करना पड़ेगा जो लिसनर रहेंगे या इंटरव्यू बोर्ड पे जो रहेंगे, तो उन लोगों को आपको कन्विंस करना पड़ेगा कि आप किसी भी सांचे में ढलने के लिए तैयार हैं, तब जाके आपसे ये मिल सकता है, मतलब इन्फ्लुएंस द एनवायरमेंट। तो बाकी थ्री क्वालिटी ऑफ थ्री सी पॉइंट आउट करके रखिए, नोट करके रखिए या लिख के रखिए, जो कॉम्पिटेंसी, कामनेस एंड कॉन्फिडेंस। तो कॉम्पिटेंसी, कॉम्पिटेंस का मतलब है कि अपने आपका आधारभूत चीज पढ़ाना, जैसे किसी एक बोतल में लेके गया हूं दुकान और बोतल में 1 लीटर का पानी या तेल पकड़ेगा, मतलब तो मैं अगर दुकानदार को 2 लीटर दे दो बोलूंगा तो कहाँ देगा वो मुझे, तो बाकी का जो डालेगा तो उछलेगा ना। तो कॉम्पिटेंसी मतलब अपने का आधारभूत शिला जो है, आधार जो है आपको बढ़ाना पड़ेगा, द बेस। तो आपको वो कॉम्पिटेंसी मतलब कि कम्पीट करने का जो क्षमता होता है, जो ताकत होता है, जो इंक्लिनेशन टुवर्ड्स फाइटिंग, आपको जॉब के लिए मुझे खाली ख्वाहिश रखें ड्रीम करके बैठेंगे, नहीं मुझे एक अच्छा जॉब अगर मिल जाता तो जॉब कैसे मिलेगा? जॉब को मिलने के लिए यू हैव टू प्रूव योर कॉम्पिटेंसीज। तो आप कम्पीट करने के लिए तैयार हो, ये हर बार रेडी रहना पड़ेगा कि आज ही भी कोई अगर आता है और आज ही आपको इंटरव्यू देना पड़ेगा, आज ही करना पड़ेगा, मैं तो प्रिपेयर नहीं हूँ, डोंट स्पीक लाइक दैट, बी एवर रेडी। कॉम्पिटेंसी का मतलब होता है कि एवर रेडी रहना, एंड काम, कामनेस का मतलब होता है कि आप अगर काम नहीं रहोगे तो नर्वस हो जाएगा। जैसे पहले आपको मैं बता दे रहा हूँ, एक सच बता दे रहा हूँ कि जैसे काउंसलिंग होता है, तो मैं काउंसलिंग के लिए आया हूँ, दिस इज माय फर्स्ट एवर एक्सपीरियंस काउंसलिंग इन स्टूडेंट्स। तो मैं बोला नहीं, मैं पहले तो कभी नहीं किया हूँ, कैसे करूंगा, बच्चे लोग क्या क्वेश्चन पूछ लेंगे, कैसे होगा, मैं अगर
ये होगा वो जाऊंगा, तो दैट दैट मींस यू फील नर्वस। तो आप एक बार नर्वस हो जाओगे दैट मींस यू विल लूज द स्कीम। अपॉर्चुनिटीज उन्हीं के पास आता है जो ब्रेव होते हैं, ब्रेवली फेस करना सीखते हैं। ब्रेवनेस कैसे आएगा? तो ब्रेवनेस का मतलब ये नहीं होता आप फाइट करते जाओगे, तो आपको काम एंड कूल, आप सुनो पहले क्वेश्चन क्या है, आप सुनो पहले समझो, इसके बाद जो अपना दिमाग से आता है उसको बोलने के लिए कोशिश करो और तब जाके आप बोल पाओगे। तो कामनेस बजाय रखना थ्रू आउट द पीरियड, आप काम होना, आप अपने आप को डोंट डोंट ओवर एक्सक्यूज और ओवर डू योरसेल्फ बाय योर सिंपली सेइंग हू आई कैन डू दिस। वंस यू से आई कांट डू दिस मींस इट विल नेवर कम टू यू अगेन। देन द अदर थ्री इज द थर्ड सी कॉन्फिडेंसी कामनेस, दो सी गया, थर्ड सी इज कॉन्फिडेंस। ये याद रखो, keep this in mind that nobody teaches you confidence. Confidence अपने आप को build up करना होता है, confidence कोई नहीं सिखाएगा। हम भी जो सी के लिए बैठे हैं, एक सी मेरे पास है, मैं अभी एक सी के साथ बैठा हूँ काउंसिलिंग, तो मेरा काम होता है कि काउंसिल कर देना, देखो बच्चे ये लिखोगे ऐसे लिखोगे, बुक नहीं है तो एक ज्ञान को उससे डाउनलोड कर लो, पिछले बार का क्वेश्चन मिल रहा है तो डाउट है, मैं कल भी हूँ 6 दिन के लिए रहूंगा, कोई एक बुक का भी क्वेश्चन है तो मुझे कल भी पूछ लेना, तो आई कैन help you in every possible way. But आपका जो confidence है कि पूछना क्या है, कैसे पूछें, कि मेरा जरूरत ये है, तो ये बात confidence कोई नहीं सिखाता। Confidence अपने आप को build up करना पड़ता है। You will have to build up your own confidence. और confidence कैसे आएगा? तो बार बार practice करने से आएगा, habit करने से आएगा। तो अभ्यास, जितने ज्यादा बार अभ्यास आप जारी रखोगे तब confidence बढ़ेगा कि हाँ ऐसे हो पाएगा। जैसे मैं example दे रहा था कि English में बोलना, तो आप अगर इंग्लिश में बोलने के लिए कोशिश करो, फिर एकदम छोटा छोटा सेंटेंसेस होता है, ऐसे भी आप स्टार्ट कर सकते हो बस सेइंग गुड मॉर्निंग गुड इवनिंग गुड आफ्टरनून टू योर फैमिली मेंबर्स, अपने अपने बच्चों के साथ, जो छोटे छोटे बच्चे घर में रहे होंगे, कोई सन डॉटर नेफ्यू नीस कोई भी तो होते होंगे ना, तो उनके साथ बात करके देखो। कभी कभी हमें वी फील अशेम्ड ऑफ टू टॉक टू द यंग बॉयज एंड गर्ल्स दोज हु आर इन इंग्लिश मीडियम स्कूल्स, वो लोग गलती नहीं करते। My point is not to tell you that वो लोग गलती नहीं करते हैं, गलती करते हैं वो, इनके छोटे छोटे इतने छोटे छोटे बच्चे KG1 KG2 या क्लास 1 में जो बच्चे हैं, उन लोगों के स्कूल में भी कभी कभी तो उनको इंग्लिश में जो बताते हैं तो वो इंग्लिश को वो लोग समझते हैं ना, फिर हाँ उनको हिंदी ज्यादा बोलना पड़ता है, बट यू स्टार्ट विथ तो छोटे छोटे सेंटेंस करो। तो वाई शुड यू ऑलवेज वरी अबाउट दैट व्हेनेवर आई विल हैव टू स्पीक इन इंग्लिश, आई हैव टू स्पीक इंग्लिश इन 100% करेक्ट वे, इट डजंट मैटर, मेक 2, 3, 4, 5, 6 mistakes even. Even if you say a 10-word sentence, let it for granted that 10 में से 10 word गलत रहेगा, लेकिन बोलना इंग्लिश में है, इसके बाद धीरे धीरे करके वो एग्जैक्टनेस या करेक्टनेस आएगा। तो ये कॉन्फिडेंस होता है, हैबिट के साथ बढ़ेगा, वो एक स्किल होता है, तो स्किल को एक्वायर किया जा सकता है। तो इसके लिए डेडिकेशन जरूरी होता है, हार्ड लेबर जरूरी होता है, डिटर्मिनेशन जरूरी होता है। वैसा होता है, बहुत बार आपको ऐसे भी होगा एम्बरेसिंग सिचुएशन में आप आ जाओगे, लोग हंस पड़ेंगे कि बोलना नहीं जानता है तब भी इंग्लिश बोलता है। टिल देन इफ यू कंटिन्यू टू स्टिक टू स्पीकिंग इन इंग्लिश यू कैन, एंड ऑब्वियसली अगर आप कोशिश नहीं करोगे तो ये कोर्स खत्म करने के बाद जैसे ही आप जॉब सिनेरियो तक आओगे, एडवर्टाइजमेंट पढ़ोगे या जॉब के लिए जाओगे, जहां भी जाओगे क्वेश्चंस विल ऑलवेज कम इन इंग्लिश, एंड इफ यू आर नॉट इन अ पोजीशन टू स्पीक इन इंग्लिश और अंडरस्टैंड इन इंग्लिश और आपका बात अगर आप इंग्लिश में प्लेस नहीं कर पाओगे, इन मोस्ट केसेस यू मे नॉट बी एबल टू गेट द जॉब। Even if you have the talent, even if you have the recorded marks of 70%, 80%, 85%. So, आजकल का जो दुनिया होता है वो advertisement का दुनिया होता है, अपने आप को sell करना। In single sentence, if I can say, this particular topic is about selling yourself. अपने आप को बिकाऊ बनना। कैसे आप अपने आप को sell करोगे, अपना talent को, अपना competency को, अपना confidence को, अपना creativity को। जो लोग सब एडवर्टाइजमेंट मतलब कि फिल्म के दुनिया में हैं, जो स्क्रिप्ट राइटिंग करते हैं या ये सब के बारे में होते हैं, तो उन लोगों के पास क्रिएटिविटी है और उन लोग नए तरीके से इनोवेटिव हुए, दैट इज व्हाट, एक नए तरीके से सोचना। तो ये नए तरीके से सोचना, कोई क्वेश्चन आया, बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे होता है, व्हाट डू यू वांट टू बिकम, आप लोग क्या बनना चाहते हो, तो माई एम इज टू बी ए गवर्नमेंट सर्वेंट, आई कैन टेल लाइक दैट, बट गवर्नमेंट सर्वेंट जो गवर्नमेंट का सर्विस होता है बहुत सारे सेक्टर में होता है, तो यू शुड आंसर इन सच ए वे दैट क्रॉस क्वेश्चन का चांस क्यों दोगे, एक साथ बोलोगे कि भाई आई वांट टू बी एन आईएएस ऑफिसर, मैं एक आईएएस ऑफिसर बनना चाहता हूँ, तो आईएएस ऑफिसर
उनके अच्छा आपको पता है व्हाट इज द फुल फॉर्म ऑफ आईएएस, यू विल से आईआई फॉर इंडिया। ए वहां जाके अगर फंबल करोगे तो नोबडी विल गोइंग टू गिव यू, यू मस्ट नो दैट आईएएस ऑफिसर क्या होता है, उनका जॉब सिनेरियो में आईएएस क्वालिफाई करने से क्या क्या जॉब मिल सकता है, आपको काम क्या करना पड़ेगा। तो जैसे कि एक जो आईएएस, जैसे आपको पता है कि आईएएस होने से कलेक्टर होते हैं, तो कलेक्टर क्या होता है, पब्लिक सर्वेंट होता है। तो पब्लिक सर्वेंट होने का मतलब क्या होता है, यू विल वर्क फॉर द पब्लिक। तो पब्लिक के लिए काम करने के लिए करना क्या होता है, पहले तो पब्लिक को मतलब अपने आप का जो क्रिएटिविटी है, अपने आप का जो टैलेंट है, अपने आप का जो भी है, मतलब आप पब्लिक के लिए डालोगे, मतलब पब्लिक की हेल्प में, पब्लिक के इंटरेस्ट में, पब्लिक के स्वार्थ में, पब्लिक के काम में आप आओगे, ये आपको पहले क्लियर होना पड़ेगा। तो दैट इज द थिंग। तो व्हेन यू से व्हाट इज योर एम, से बी टिपिकल टू द एम। अपने नहीं, कोई भी गवर्नमेंट जॉब चलेगा, गवर्नमेंट जॉब क्योंकि प्राइवेट जॉब में कभी भी निकाल सकते हैं, तो गवर्नमेंट जॉब, तो गवर्नमेंट जॉब आप पीओन से लेकर के बड़े तक सोचोगे, तो आपका सोच जैसा होगा आप उसी हिसाब से आगे बढ़ोगे। मतलब माय पॉइंट इज, आई एम नॉट टेलिंग यू दैट यू शुड बी द पीओन ऑलवेज, डोंट टेक इट अदरवाइज। माय पॉइंट इज टू हैव द बिग एम्स विद यू। जो एम है आपका वो बिग एम आप रखो, एंड वो बिग एम के लिए जो करना पड़ेगा, कॉन्फिडेंस हुआ, लेबर हुआ, डेडिकेशन हुआ, पंक्चुअलिटी हुआ, सिंसियरिटी हुआ, ये सारे चीज आपको कोई नहीं सिखाएगा, अपने आप को करना पड़ेगा। आपको क्या सिखाया जाएगा, आपको कुछ इन्फॉर्मेशन दिया जाएगा, कुछ नॉलेज दिया जाएगा, कुछ असिस्टेंस मिल जाएगा, कुछ थपकी मिल जाएगा पीठ पीछे की, हाँ बच्चे सही रास्ते पे जा रहे हो, आगे बढ़ो, हम हैं। तो हम होने का मतलब होता है कि हम आपको गाइड करने के लिए हैं, हम आपको, आप अगर गिर जा रहे हो तो हम आपको उठाने के लिए हैं, वी आर देयर टू लिफ्ट यू। But we will not sit with you in front of the interview panel. मैं आपको English बोलना सिखा सकता हूँ interview में, ये question थोड़ा बहुत 20-25-50 को question आपको बता सकता हूँ, course जैसे cover होता है तो 50 को question आपको बता सकता हूँ, जैसे 50 question आपको बता दूंगा, 50 को interview question, उसी में से 5-10 को आएगा, लेकिन इसका answer भी बता दूंगा, standard answer। लेकिन जाके जो बोलना होता है interview panel में सामने बैठ के, वो तो मैं नहीं कर पाऊंगा ना, आपको करना पड़ेगा। आप वहां जब जाकर के बैठोगे तब आप कांपते रहोगे, तब प्रिपेयर नहीं हो जाओगे, शायद ये क्वेश्चन पूछेंगे, थोड़ी ना पता था सर, आप वही बताए थे, सही बताए थे सर, लेकिन हम इसको पढ़ के नहीं गए थे, बाकी चीज पढ़ के गए और वो क्वेश्चन आया जो आप पहले से बोले थे, 2-4 जितना आया वो बोल दिए, बाकी का सब छोड़ दिए, क्या डर गए पहले से, हम तो थर थर कांपने लग गए सर, और गला सूख रहा था, तो क्या करें, क्लिक कैसे करें। दैट इज व्हाट पीपल लैक ऑफ कॉन्फिडेंस। तो कॉन्फिडेंस का ये जाएगा, तो मस्ट एग्जिबिट, तो आपको क्या करना पड़ेगा, ए कैंडिडेट मस्ट एग्जिबिट फ्रेंडलीनेस, कर्टसी, जेन्युइन इंटरेस्ट इन द अदर पर्संस, गुड लिसनिंग स्किल, ये सारे आपके पास होना चाहिए। मतलब अनलेस एंड अंटिल यू लिसन ब्यूटीफुली, यू कैंट बी एबल टू स्पीक ब्यूटीफुली। आपको सुनना पड़ेगा पहले, बहुत सुनो, इसलिए हमको बोला है, दो कान दिया गया है, लेकिन बोलने के लिए जो तरीका होता है, एक माउथ होता है, उसमें एक टंग होता है, वो बोलने के लिए वही हेल्प करता है। And that has been kept under the wall, boundary wall of 32 tooth, teeth, that is to say. एमती कहा जाए, जीभो होची हमको कहे पे साझे करुचे ना, जीभो को बांधे के लिए रखा है ची 32 दांतर पाचरी भीतर, because ये कुपड़े कौन कही दे पाई हुआ। जो उठी जेती की दरकार, जेंती दरकार, सेंती कही सिखिवा दरकार। इली जे क्रिया में क्लिक करी परिवार, लोको हमको सुनी भी, कहें की सुनी भी? उटे लोको तुमको सुनी भी, तो कहें की सुनी भी? যদি কিছু নুয়া কথা, যদি কিছু দরকারী কথা, যদি কিছু কামর কথা কুয়া যাও নাই, নোবডি উইল লিসেন টু ইউ। মু যদি এমতি বহি চালিবি, বহিটা ধর কইকি চালিবি, তমকু যদি সে বহি ভিতরে কিছু জিনিস দরকার আসিব নাই, তমকু রিয়েল লাইফ দরকার আসিব নাই, তুমি কিছু সময় শুনিব, তারপরে উইল সিম্পলি ল্যাপটপ অজিল চুপচে বাইরে কি পড়াই বলি রে, আমি এটা দেখু তুমি সমান লেফ তো তো শুনিয়ে পাই, মানে আমি তো শুনিয়ে পাই বসিবা, তো আমি সিম্পলি আসতে করব, তুমি রেপ টেনশন রে কোশ্চেন পচারি করি পচাউছো, কোন দরকার এম দরকার কইলে, মু নেক্সট নেক্সট ক্লাসেস কো সেতে নুয়া কথা ধরি কি ভেত আসিবি, বা প্রবলেম কইব কো চাইবি, মু সেতে চাইবি যে পিলমন কো এই ভলে কথা দরকার হবো, তো মতে সে ভলে হি কইব কো পড়িব। তো দ্যাট ইজ হোয়াট উই কল থিংকিং অদার পারসনস ভিউ। এন্ড নাও মাস্ট নট, হোয়াট ইউ শুড নট ডু, ইউ শুড নট ফিল পাওয়ারলেস। নেই মেরে সে নেই হোগা, মুঝে পতা নেই, আমি স্যার দেহাতি ছুয়া, ওড়িয়া ইয়ে নু আইছু, গান বাহারি ছু, আমি তো বুঝি নি পারবার ওড়িয়া ঠিক সে, আও কেনতা করমু, তো বুঝি নি পারবার, কিন্তু বুঝিয়া পাই কোশিশ করিব, চেষ্টা করিব, কেনতি করা যাই পারিব। আর সেনতি ভাবিলে ফিলিং পাওয়ারলেস, তুমি যদি নিজে নিজকু পাওয়ারলেস ফিল করিব, যে নেই আমোদেই হব নেই স্যার,
आमे श्री कोर्ट आसीचु सर आमे तो पढ़िलु रेगुलर क्लास रे आमे तो इग्नू रे सर पढ़िलु एंती पढ़िलु बहीटा पढ़िलु ये दे देलु सेती कर देलु इग्नूस बुक आर द बेस्ट बुक्स पर से बही अछि से बही गुडा तो देखंतु के मझरे मझरे पढ़ंतु कोर्स सरीगला पर भी बही माने पढ़ंतु बही पर गुडा बुक हैज इटर्नल वैल्यू आमे कोच किन हमर गुडा भारी बढ़िया हैबिट अछि ए वर्ष क्लास पढ़ा सरला बहीटा को तुरंत बिकिदु बहिरे जो नॉ नॉलेज थिला से नॉलेज अछि से नॉलेज लाइफ सारा काम को आसी परबो वी डोंट थिंक लाइक दैट तो से पे निजु को अपन यू डोंट फील पावरलेस ओवरवेल्म द इंटरव्यूअर बाय बॉडी लैंग्वेज आपके इंटरव्यू में बॉडी लैंग्वेज एक चैप्टर आएगा अगली क्लास में कल परसों जैसे 2-3 क्लास जब आएगा उसी में इंटरव्यू का बारे में आएगा डिटेल्स में क्लास आएगा तो डोंट ओवरवेल्म आप ऐसे बॉडी लैंग्वेज नहीं दिखाओ वहां जाके जैसे कि आपको कोई बुड़बक गधे या व्हाट आई कैन से नॉन स्मार्ट ऑन स्मार्ट जैसे समझेगा मतलब डल एंड बोरिंग अगर लगेगा तो दे विल नॉट टेक इंटरेस्ट इन यू दुनिया डायनामिक लोगों के पीछे भागता है कि जो कार्य दक्ष है जो काम कर पाएगा जो अच्छे से बोलता है जो बढ़िया से बोलता है दैट आई कैन से उन्हीं का होता है जैसे तो आप अपने आप को अगर अंडरमाइन कर दोगे नहीं ये नहीं होगा तो वर्बली डोमिनेट द मस्कुलर वर्बली डोमिनेट आप अगर कभी भी कोई ऑड सिचुएशन आ जाए आप टेबल वेबल पीट के मतलब अपने आप का मत साबित करने कैसे आप बोल सकते हैं ऐसे नहीं बोल सकते ऐसे नहीं बोल सकते हम आए हैं यहाँ क्या करने के लिए आए सो डोंट ओवर रिएक्ट एंग्री होकर के आप इंटरव्यू बोर्ड में अगर किसी भी आदमी के साथ बात कर लेते हैं तो समरली विल बी रिजेक्टेड तो आगे चल के एक ब्लॉग है इसमें हम डिटेल्स में बात करेंगे लेकिन बात ये होता है कि कम्युनिकेट एग्रेसिवली या पैसिव क्रोधित होकर के बात नहीं करना और पैसिवली भी बात नहीं करना जैसे अब तक कोई नहीं जाता है तो आपको मेनली मान लो जैसे आप लोगों में से कोई लेडीज लोग रहे होंगे आप जो माने मतलब गर्ल्स जो है बैठे हुए हैं उनको इंटरेस्ट नहीं होता है थोड़ा बहुत स्पोर्ट्स में इंटरेस्ट नहीं होता है और दूसरा पॉलिटिक्स इंडियन पॉलिटिक्स में इंटरेस्ट नहीं होता है तो आप तो बोल नहीं पाओगे कि मुझे पॉलिटिक्स में इंटरेस्ट नहीं है तो इसलिए डोंट आस्क मी पॉलिटिकल क्वेश्चंस बट किसी ने अगर मान लो किसी ने एक क्वेश्चन ऐसे पूछ लिया कि डू यू लाइक नरेंद्र मोदी एज द प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया आपको अगर अच्छा नहीं लग रहा है नरेंद्र मोदी जी तो आप मत बोलो कि नरेंद्र मोदी जी अच्छे नहीं है दैट इज व्हाट वी कॉल पैसिव स्पीकिंग से इट इन ए पोलिस वे हे नरेंद्र मोदी इज गुड ही हैज गॉट सो मेनी नंबर ऑफ वोट्स और ही इज डूइंग वेल एज प्राइम मिनिस्टर बट सो फार एज माई कंसर्न माई पर्सनल बिलीफ जैसे पर्सन टू पर्सन डिफर करता है सर सो वट आई वॉन्ट टू से I don't personally like him so much. But overall, he is doing well than other, in relation to other prime ministers, they are doing because they have their limitations also. हर एक पोस्ट का खुद का लिमिटेशन होता है हम जैसे ऐसे नहीं हो सकता है कि ऐसे नहीं कर सकते हैं. तो ऐसे क्यों नहीं कर देते हैं तो ऐसे नहीं होता है हर लिमिटेशन होता है सो यू कैन से दैट हाँ ही इज डूइंग वेल सर but he might have his limitations but I personally if you are serious about or if I can tell you the truth sir I don't personally like Narendra Modi you can say like this say this is what we call actively participating in the debate and saying it in a beautiful way so that you said that you don't like but you said it in a polite way आप किसी के लिए मना भी किए लेकिन ऐसे मना किए कि जिससे किसी को खराब नहीं लगा मान लो जो आदमी पूछ रहा है वो क्वेश्चन वो बहुत बड़ा एडमायरर रहा होगा बहुत बड़ा प्रशंसक रहा होगा नरेंद्र मोदी का आप अगर डायरेक्टली उसको बोल देते हो कि नहीं नरेंद्र मोदी अच्छा आदमी नहीं है तो यू विल समरली जो 10 मार्क का मार्क देने वाला होता है वो तो आपको 0 दे के छोड़ देगा कोई एक आदमी आपको जो 0 दे देता है तो आपको आगे चल के बढ़ नहीं पाओगे आप तो थोड़ा बहुत आगे जो चैप्टर आएगा उस हिसाब से हम जो ब्लॉक आएगा सेकंड ब्लॉक जो आएगा उसी ब्लॉक में हम बात करेंगे जैसे कि इंटरव्यूज में कैसे कैसे हम कर सकते हैं ये अगर ये बुक किस किस के पास है तो आप देख लो और नहीं तो आप आज डाउनलोड करके इसको पढ़ सकते हो ये बुक के हिसाब से ये ज्ञान पुस्तक जा करके और कभी कोई डाउट वाउट है क्वेश्चन वेश्चन है तो आप कल भी पूछ सकते हो लेकिन आज जितने भी हम बात किए जितने भी आप लोग सुने अगर आप में से कोई मतलब किसी को कुछ भी डाउट आउट है तो यू कैन आस्क और कल के लिए मैं पहले से बता के रख देता हूँ कि कल जो है कल हम बात करेंगे ब्लॉक 2 इंग्लिश एट द वर्कप्लेस ये ब्लॉक 2 का आज दो चैप्टर 5 और 6 चैप्टर नंबर 5 एंड 6
अगर वो होता है खाली उसी को डाउनलोड करके लड़ लो, वो होता है प्रिपेयरिंग फॉर जॉब इंटरव्यूज। जैसे आज हम जब इंटरव्यू क्या होता है, जब के लिए एक इंटरव्यू होना पड़ता है, तो कल मैं बात करूंगा कि इंटरव्यू होता क्या है, आपको क्या करके जाना पड़ेगा, तैयारी कैसे करें इंटरव्यू के लिए, और किस टाइप का तैयारी रहना चाहिए, तो व्हाट बुक्स, हाउ टू होल्ड योर पर्सनालिटी, आप ड्रेस कैसे पहनोगे, किस टाइप का जूते पहनोगे, किस टाइप का हेयर स्टाइल रहेगा, आप हाथ जैसे मैं जितने बार हाथ में हिला रहा हूँ, आप अगर देख रहे हो मुझे तो आप हाथ हिला सकते हो, नहीं हिला सकते हो, जैसे कभी कभी टैपिंग ऑन द टेबल कर सकते हो, नहीं कर सकते, बहुत सारे बात होता है इंटरव्यूज के लिए। तो सम डूज एंड डोंट्स अबाउट द इंटरव्यूज, चार लोग इसी में भी जैसे होता है, आप लोगों को पहले से पता है कि एक बुक होता है, एक बुक का चार चैप्टर होता है, कल सुविधा के लिए जैसे इंटरव्यू आगे आपको बहुत बार यूज में आएगा, इसलिए हम इसको दो हिस्सों में बांट करके बात करेंगे। कल दो यूनिट 5 और 6 हो सकता है, तो ये बुक को आप डाउनलोड कर लो, आज पढ़ लो डाउनलोड करके, या नहीं तो आपका हिसाब से जो मोबाइल वोबाइल के जरिए पढ़ लो, पढ़ के क्वेश्चन क्वेश्चन रेडी कर लो, या नहीं तो क्वेश्चन जैसे ही सुनते जाओगे कि इंटरव्यू ये होता है वो होता है, तो आसान रहेगा कि हम थोड़ा बहुत और कुछ ज्यादा बात कर सकते हैं। एंड आई विल बी ट्राइंग टू बी फ्रेंडली विथ यू एज मच एज पॉसिबल, क्योंकि आपको ये सब स्किल जो है आगे चल के काम में आएगा। तो कल का जो चैप्टर रहेगा इसमें कम हिंदी कम उड़िया रहेगा, ज्यादा इंग्लिश रहेगा, क्योंकि इंटरव्यू सब इंग्लिश में होता है, और आपको जो टिप्स मिलेगा वो भी अगर इंग्लिश में मिलेगा तो आप आगे जाके उसको यूज में लगा सकते हो, नहीं तो ज्यादा बहुत उड़िया हिंदी बोल के बोल दूंगा आप समझ जाओगे, लेकिन जैसे ही यूज करने का बात आता है या बारी आएगा आप कर नहीं पाओगे, फिर मुझे गाली दोगे सारा अच्छे से बता दें। ओके, सो इफ यू हैव एनी क्वेश्चंस टू आस्क, जैसे हम जितने भी बात किए आई कैन समराइज इट विद 2-3 पॉइंट्स, 2-3 मिनट खाली आपका ले रहा हूँ, तो गुड इवनिंग। ओके ओके रुको रुको, मुझे खाली बोलने दो, खाली जस्ट जो जो आप सुने मतलब मैं बोल देता हूँ कि अपने आपका प्रोफाइल जो जॉब प्रोफाइल है, अपने आपका जो मतलब बायोडाटा या प्रोफाइल कैसे अपने आपको बनाना, कैसे बात करना, इंटरव्यूज के लिए कैसे प्रिपेयर रहना, क्वालिटीज क्या है, पर्सनल क्वालिटीज क्या है, और जो प्रोफाइल हम सुने मतलब बिल गेट्स का सुने, सानिया मिर्जा का सुने, नारायण मूर्ति जी का है अभी बुक में, तो इसको हम पढ़ें क्यों और कैसे सर्च करें, तो अगर सर्च करने के बाद क्या क्या चीज करें और इंटरव्यू के लिए कैसे प्रिपेयर हुए। ओके गुड इवनिंग सर, आई एम भरत परसुइंग बीकॉम जी। हेलो फ्रॉम यस सर, दिस इज भरत परसुइंग बीकॉम जी। बीकॉम थैंक यू बीकॉम जी सर। अच्छा बीकॉम जी, हाँ यस, एंड थैंक यू फॉर द फर्स्ट ऑनलाइन क्लासेस, आई एम हैविंग दिस फॉर फर्स्ट टाइम। Sir, my question, in all the book there are some audio activity also. हाँ, जो audio activities होता है ना, सुनो, जो audio activities होता है, audio activities के लिए there are audio activities, but उसके बाद जो पीछे जो answer दिया गया है उसमें text sheet लिख दिया है ना, audio तो available नहीं है आपके साथ, वही बात कर रहे हो, तो audio नहीं मिल रहा है बोल के। Yes sir। हाँ, तो इसमें देखो वो text sheet बोल के जो answer portion है ना, तो answer portion में एक text sheet लिख दिया है, तो उसमें वो जो है उसी के बारे में है, मतलब जैसे ये जो बुक अगर आपके पास है, अगर मैं जो बुक अभी 36 का जो बात कर रहा हूँ उसमें सानिया मिर्जा का फोटो है, लिसनिंग अबाउट सानिया मिर्जा दिया है ना, तो उसका टेप स्क्रिप्ट देखो 15 नंबर पेज में है, 15 नंबर पेज में देखो टेप स्क्रिप्ट लिख के लिखा है पूरा, हाय आई एम सानिया मिर्जा फ्रॉम हैदराबाद इंडिया, ऐसे करके दिया है पूरा। तो ऑडियो जो है, ऑडियो अवेलेबल नहीं है, लेकिन ऑडियो में जो जो है वो टेप स्क्रिप्ट के बारे में करके आंसर सेक्शन में दिया गया है। इंग्लिश तो कॉमन है सर, बट मैं बोल रहा हूँ बीकॉम जी का बाकी जो कोर्सेस है उसका कुछ ऑनलाइन क्लासेस या कुछ क्लियरेंस नहीं मिल पा रहा। अभी तक तो नहीं हुआ है, आगे चल के होगा, आपका रेस्पॉन्स देख के आगे बढ़ेंगे ना, ऐसे हमारे बच्चे के लिए स्टार्ट किए थे, इग्नू आप लोगों के लिए भी अवेलेबल करा दिया, मतलब ये चीज
जी सर, वो उसके लिए तो मीन्स हाँ चलिए एक तो आइडिया हुआ कि आप हो सकता है कभी भी कल परसों ऐसे करके भी, या आगे चल के भी आप कॉमर्स के लिए भी क्लासेस आ सकता है, आप लाइन पर रहिए, हो जाएगा। थैंक यू सर। ओके कोई आज के जो सुने इसके बारे में और किसी का कोई क्वेश्चन? अरे आदि जो मन जहां से वो सुनी लो, तार किसी प्रश्न अच्छे की ठीक अच्छे हमें बंद करिबा काली, किंतु काली पई काली ब्लॉक टू इंग्लिश एट द वर्क प्लेस आपण मन को दरकार रो जिनस हाउ टू प्रिपेयर फॉर जॉब इंटरव्यू को केमती रेडी हे करी जिबे, तो सेटा दरकारी जिनस के सेतरे हम केवल 5 नंबर यूनिट 6 नंबर यूनिट खाली 2 टाइम यूनिट मात्र डिस्कशन हबो, तो ई ज्ञान कोश रो डाउनलोड करी करी आपण माने आज दया करी सेरा टिके पढंतु देखंतु, सो दैट आपण को दरकार रे आसीबो एउटा सब हम सेति पई करी छी जिनस टी, सो प्लीज टेक नोट ऑफ इट एंड देन इफ यू हैव एनी क्वेश्चन एनी क्वेरीज रिगार्डिंग सब्जेक्ट आप जो सुने और बही मिलू नहीं केमती कहबा असाइनमेंट ताकु छाड़ी करी बाकी क्वेश्चन पचाओ। आज जो पढ़ाला क्लास ठीक से बुझियला कि कौन आउ दरकार अछि, जदि आज के बही रखि नांती काली की बही देखि करी क्वेश्चन पचारले भी चलिबो, काली रो पई जॉब इंटरव्यू को केमती जिवो से भले डिस्कशन हबो, एवं विद दिस वी कम क्लोज टू द टुडेज डिस्कशन। ओके थैंक यू सर। थैंक यू सर।